وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في كتابه المجيد وفرقانه الحميد قوله الحق بسم الله الرحمن الرحيم ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين صلاة ہماری گفتگو ایام سجادیہ کی مناسبت سے دعا کے بارے میں تھی کہ خالق کائنات نے مسئلہ دعا کو بہت زیادہ اہمیت سے نوازا ہے اور اسے افضل ترین عبادت کا نام دیا ہے. قیل ای العبادت افضل قال الدعاء افضل العبادت عند اللہ الدعاء. جب جب سوال کیا گیا خدا کی بارگاہ میں سب سے افضل بافضیلت ترین عمل کیا ہے تو قال الدعاء, فرما دعا ہے جو خدا کی بارگاہ میں سب سے مطلوب اور افضل عمل ہے. ہم نے آپ کے سامنے ایک روایت پڑھی تھی گزشتہ سے پیوستہ روز, مگر پھر کل ہم اس کو کنٹینیو نہ کر سکے, کہ اسی کا بخمس معصوم نے اپنے ٹرو فالوورس کو ایڈریس کرتے ہوئے اپنے سچے اور مخلص پیروکاروں کو, با عمل پیروکاروں کو خطاب کرتے ہوئے ارشاد فرمایا اسی کا بخمس میں تمہیں پانچ چیزوں کی وصیت کرتا ہوں. ہم اس پہ آپ سے بات کر رہے تھے اور پھر گزشتہ روز ہم اس بیان کو آگے لے کے نہیں چل سکے کہ میں تمہیں پانچ چیزوں کی وصیت کرتا ہوں, یعنی حد سے زیادہ تاکید کرتا ہوں. ان ظلمتا فلا تظلم, و ان خانوكا فلا تخن, و ان مدحتا فلا تفرح, و ان سممتا فلا تزجر. کہ آقا نے یہ جو کلمات گوہر بار ارشاد فرمائے ہیں, یہ انسانی زندگی میں اگر انسان ان کلمات پر عمل پیرا ہو جائے تو اس کی زندگی ہر خطرے سے محفوظ رہتی ہے. جیسا کہ میں عرض کرتی بھی رہتی ہوں, معمولاً عرض کرتی ہوں, اس بار میں نے گزارش نہیں کیا کہ لقمان کا مقام بارگاہ خداوندی میں اتنا کیوں بلند تھا, جبکہ جب پاک پیغمبر سے پوچھا گیا کہ لقمان نبی تھے تو آقا نے فرما حقن اقول حقن اقول لم یکن لقمان نبیہ. میں تمہیں سچ بات بتلا رہا ہوں کہ لقمان نبی نہیں تھے. تو کہا کہ نبی نہیں تھے تو پھر اتنا بلند مقام کیسے پایا؟ تو کہا کان عبدن کثیر التفکر حسن الیقین. وہ در واقع بہت زیادہ چیزوں کا غور سے مشاہدہ کرتے تھے, آبزرونٹ تھے بہت زیادہ, اور کثیر التفکر بہت زیادہ غور و فکر کرتے تھے, بہت زیادہ اہل تفکر تھے. الذین یذکرون اللہ قیاما وقعودا وعلی جنوبہم ربنا ما خلقتا ہذا باطلا. جو افراد بھی تھاٹفل ہوتے ہیں, جو آبزرونٹ ہوتے ہیں, جو تجزیہ و تحلیل کرنے والے ہوتے ہیں, جو تفکر کرنے والے ہوتے ہیں, وہ کہتے ہیں ربنا ما خلقتا ہذا باطلا. یہ خدا نے قرآن کریم میں ارشاد فرمایا کہ وہ اپنے پورے وجود کے ساتھ اس بات کا اعتراف کرتے ہیں کہ پروردگار تو نے اس کائنات کو بغیر مقصد کے پیدا نہیں کیا. کوئی بہت بڑا ہدف, کوئی بہت بڑا مقصد, کوئی بہت بڑا بہت بڑی ریزن اس میں, کوئی بہت بڑی وزڈم, کوئی بہت بڑی حکمت پوشیدہ ہے.
जो तूने कायनात को खल्क किया है। तो फरमाया कि इन जुल्म ता फला तज़लिम, अगर तेरे साथ ज़्यादती की जाए तो तू ज़्यादती ना कर। जैसा कि मैंने एक और हदीस भी पढ़ी थी कि जा रजुलुन अअराबियुन इला नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जब एक मर्द हुजूर की खिदमत में आया और उसने कहा कि या रसूल अल्लाह अल्लिमनी अमलन युहिब्बुनी अल्लाहु व युहिब्बुनी अल मखलूकून। उसने तो काफ़ी लंबा सवाल किया था, इस वक्त हमारे पेश नज़र नहीं है उस पूरी हदीस को दोहराना, लेकिन उसमें से एक जुमला आज हम उठाएंगे कि जब उसने कहा कि या रसूल अल्लाह मुझे एक ऐसी कोई रेसिपी बतला दीजिए, किसी ऐसे नुस्खे कीमिया से आगाह कर दीजिए कि खुदा मुझसे मोहब्बत करे और मैं उसका मंजूर नज़र बन जाऊँ और उसकी मखलूक भी मेरे ही इश्क में गिरफ़्तार हो जाए। युहिब्बुनी अल मखलूकून, अल्लाह की मखलूक भी मुझसे मोहब्बत करे। वयुस्री अल्लाहु माली वयुसिहुल्लाहु बदनी वयुतीलुल्लाहु उम्री वयहशुरुनी मअका यौमल क़ियामा, और रिस्क भी सारी दुनिया का मेरे ही पास आ जाए और उम्र भी मेरी ही बहुत ज़्यादा तवील हो जाए, और उस लंबी उम्र को इन्जॉय करने के लिए, उससे लुत्फ़ानंदोज़ होने के लिए खुदा मुझे काबिल रश्क सेहत भी इनायत कर दे कि मेरे बदन में कोई नक्स, कोई बीमारी, कोई मरज़, कोई मुश्किल ना हो। तो मैं नेमात इलाही से सदियों लुत्फ़ानंदोज़ हो सकूं, कई सदियां खुदा मुझे उम्र अता करे। तो आका ने फरमा हाजी ही सित खिसाल तहताजो इला सित खिसाल, तूने खुदा से छह चीज़ें मांगी हैं तो तुझे भी छह ही अमल खुदा की बारगाह में पहले अंजाम देना पड़ेंगे इन नेमात के हुसूल को यकीनी बनाने के लिए। अल्लाह के यहाँ किसी चीज़ की कमी नहीं है, इन्नल्लाह अला कुल्ली शैइन कदीर, कादिर नहीं कदीर, कदीर सिफत मुशब्बा, वो कुदरत जो कभी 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 ख़त्म ना हो। क्योंकि इंसानों के यहाँ पावर शिफ्ट होती रहती है, तिलकल अय्याम नुदाविलुहा बैनन्नास, कभी एक के पास है कभी दूसरे के पास है। ये जाम गर्दिश में है, उरूज व ज़वाल का ये जाम है जो गर्दिश में है। तिलकल अय्याम नुदाविलुहा बैनन्नास, कभी भी ये ना समझो कि तुम हमेशा के लिए काबिज़ हो गए हो। ये जाम है जो हालत गर्दिश में है, जैसे जैसे बारी आती चली जाती है शिफ्ट होता चला जाता है। तो ये तिलका लग्याम नुदाविलुहा बैनन्नास, कभी खुदा किसी को अता करता है कभी किसी। आज जो हुक्मरान है उसके पास कुदरत है, कल नहीं होगा तो नहीं होगी, हुक्मरान नहीं होगा तो पावर नहीं होगी, कुदरत नहीं होगी। तो जो वक्ती तौर पर जिसको कुदरत मिल जाए, पावर मिल जाए, उसको कहते हैं कादिर, लेकिन कदीर उसको कहते हैं जिसकी कुदरत कभी ख़त्म ना हो। आलिम उसको कहते हैं, अभी दिमाग है तो इल्म है, ज़बान चल रही है, आज़ाए बदन सालिम है, ज़िंदा है, मर गया या खुदा न खास्ता याददाश्त ख़त्म हुई गया, लेकिन उसको आलिम कहते हैं जिसका इल्म आज है कल किसी वजह से ना हो, या मौत वजह बन जाए या कोई दिमागी मरज़ वजह बन जाए, लेकिन अलीम उसको कहते हैं जिसका इल्म कभी ख़त्म ना हो। इसी तरह करीम उसको कहते हैं जिसका करम कभी ख़त्म ना हो। तो कदीर इन्नल्लाह, ये खालिक कायनात क्या है, सिर्फ कादिर नहीं है, कदीर है। तो वो चाहे जिसको जितना चाहे अता कर देता है, कि इंसान तिलका लग्याम नुदाविलुहा बैनन्नास, कभी एक के पास है तो दूसरा तरस रहा है फिर खुदा किसी और को। ये उरूज व ज़वाल जो ये जबीन लोहे आलम में लिख दिया गया कि ये किसी एक की मिल्कियत हमेशा के लिए नहीं, आजमाता है, ये आजमाइश है,
देख के आजमाता है, किसी को किसी से देख के आजमाता है, ज़र्फियतों को आजमाता है, काबिलियतों को देखता है, लियाकतों का इम्तिहान लेता है, किसकी कितनी लियाकत है, किसकी कितनी काबिलियत है, किसकी कितनी ज़र्फियत है, ज़र्फ कितना है, ये सब चीज़ें ये उनका मालिक हकीकी वही है, हकीकी मालिक वही ज़ात है। इंसान को तो कुछ अरसे के लिए आता किया जाता है। लिहाजा मासूम ने फरमाया कि जब कहा कि आका ये मुझे चाहिए, तो आका ने फरमाया छह चीज़ें हैं और इन छह चीज़ों के हुसूल के लिए तुम्हें छह काम अंजाम देना होंगे। जब तुम्हें कोई चीज़ चाहिए तो उसको उसके वसूल करने के लिए, उसके वसूल को यकीनी बनाने के लिए कुछ चीज़ें हैं जो तुम्हें प्रैक्टिस करना पड़ेंगी, कुछ प्रैक्टिसेस हैं जो तुम्हें अंजाम देना पड़ेंगी। ये यही कानून है। जैसा कि मैं हमेशा ही बयान किया करती हूँ कि हमारी नमाज की ताकीब है जिसमें हम कहते हैं अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुका मूजिबात रहमतिक, परवरदिगार मुझे अपनी रहमत के असबाब अता कर। तो मुझे इतनी लंबी बात कहने की क्या ज़रूरत है, परवरदिगार मुझे अपनी रहमत अता कर दे, मुझे अपनी रहमत अता कर दे। मूजिबात रहमतिक क्या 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 ज़रूरत है कि रहमत जिन वजूहात से, जिन मूजबात से, जिन असबाब से, जिन वसाइल से, जिन ज़राए से रहमत मेरी जानिब आ सकती है, मुझे वो ज़राए अता कर। तो वो तो अला कुल शैइन क़दीर का मिस्ताक है। ज़राए को दरमियान में लाने की क्या ज़रूरत है, आप कहें बराह रास्त मुझे अपनी रहमत अता कर दे, अपनी रहमतें मुझ पर नाजिल कर दे। लेकिन वो तरबियत कर रहा है इंसानों की कि अगर तुम अल्लाह की रहमत में इंटरेस्टेड हो, अगर तुम चाहते हो कि उसकी रहमतें तुम पे नाजिल हो जाएं, तो फिर पहले ख़ुद को इस काबिल तो बनाओ, इस काबिल बनाओ, तुम्हारे अंदर वो एट्रीब्यूट्स पैदा हों, तुम्हारे अंदर वो सिफात पैदा हों जिनसे रहमत इलाही तुम्हारे सहने हयात में उसके कारवां उतरने लगे। कहा कि पहले तुम्हें कुछ प्रैक्टिसेस करना होंगी, फिर खुदा तुम्हें अता करेगा। उसमें से एक ही जुमला आज तो हमारे पेश नज़र है जो आका ने इरशाद फरमा, उसने कहा चाहा मांगा और आका ने इरशाद फरमा, उसने कहा कि युहिब्बुनी अल्लाह व युहिब्बुनी अल मखलूकून, अल्लाह मुझसे मोहब्बत करने लगे और उसकी मखलूक भी मेरी ही आशिक हो जाए। आका ने फरमा अगर तू चाहता है कि अल्लाह का मंजूर नज़र बन जाए तो फ़खिफ हो वत्तके, दो उसूलों को अपना ले, अपने दिल को अजमत व खशियत इलाही के एहसास से लबरेज कर, अपने सीने को हर वक्त तेरे मंजर निगाह पर उसकी कुदरत, उसकी आजमत, उसका जलाल, उसका जबरूत, उसकी सल्तनत, उसकी शान किबरियाई, खशियत इलाही का एहसास। और दूसरी चीज़ वत्तके, परहेजगारी इख्तियार करो, उसका खौफ अपने दिल पे तारी करो, उसके मुहर्रमात से खुद को बचाओ। और जब तुम ये चाहो व इन अरदता अन युहिब्बकल मखलूकून, कि अल्लाह की मखलूक भी तुम्हारी आशिक हो जाए, तो फ़ाहसिन इलैहिम वरफ़ज़ मा फ़ी अयदीहिम, तो फिर लोगों के खादिम बन जाओ। अहसिन इलैहिम वरफ़ज़ मा फ़ी अयदीहिम, जो लोगों के हाथ में है उसकी तलब, उसकी लालच, उसकी तमन्ना, उसकी ख्वाहिश छोड़ दो, उसकी तवक्को छोड़ दो, अपनी एक्सपेक्टेशंस ख़त्म कर दो दूसरों से, जो करना है खुद ही अंजाम दो दूसरों के लिए। व अहसिन इलैहिम, उनके साथ हुस्न सुलूक करो। इस ये पुराना दस्तूर है। इंसानी मुआशरे किस ज़लालत, किस गुमराही और किस तबाही का शिकार थे जब पैगंबर गिरामी इस्लाम सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम को खालिक कायनात ने मबूस फरमाया, तो क्या हालात थे उस वक्त अरब की दुनिया के, किन हालात से गुजर रहा था मुआशरा, किस तरह लोग एक दूसरे के खून के प्यासे थे। लेकिन आका तशरीफ लाए, जमाल हम नशी की तासीर से ज़हन बदला,
दिमाग बदले, फितरत सलीम से आलूदियाँ जुदा होने लगी, आईना फितरत मुंजली होने लगा, वो अनासिर वो मूजबात वो असबाब वो अवामिल व इलल जो फितरत की आलूदगी थी और न ही शरफ़ इंसानी के पनपने की कोई सूरत बाकी रह गई थी। कुरान ने इसकी नक्शाकशी कलाम इलाही ने यूँ की है, वकुंतुम अला शफा हुफ्रतिन मिनन नार, नफ़रतों और आतश इंतकाम के दहकते और भड़कते आलाव इंसानियत को अपनी जद में लिए हुए थे। हर तरफ बुग्ज़ो कीनाओं इनाद से के जहर से भरे हुए सीने और ऐसी नफ़रत आमेज सूरत हाल थी। लेकिन फिर मुरसल हक नबी रहमत की बेइज्जत से तुम मिले मते ही इखबार, तुम एक दूसरे के भाई बन गए, तुम एक दूसरे के भाई बने। और फिर नतीजा ये निकला कि वो मुआशरा जिसको उस तबाही और बर्बादी से निकलने की कोई कारगर तदबीर दिखाई ना देती थी इस सूरत हाल से, लेकिन जब एक दूसरे के भाई बन गए तो वो नफ़रतों और आतश इंतकाम से दहकते और भड़कते आलाओ मोहब्बत के जमजम में तब्दील होने लगे, वहाँ मोहब्बत के शीनी जमजम बहने लगे और आतश इंतकाम की बजाय मोहब्बत व उल्फत ईसार व क़ुरबानी व इखलास व फिदाकारी व वफा के पाकीज़ा जज्बे मौजूद होने लगे। और आका नामदार सरकार रसालत मआब सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम के अखलाक करीमाना ने ऐसा मुजज़ा दिखाया, आपके अखलाक करीमाना का ऐसा एजाज ज़ाहिर हुआ कि जान के दुश्मनों और खून के प्यासों को बेगानों से निकाल कर यगानों की सब में ला कर खड़ा कर दिया। और इस तरह नेमत इस्लाम से तुम एक दूसरे के भाई बन गए। अब ये नेमत इस्लाम से जो भाईचारे और अख़ुवत का रिश्ता हमारे से वजूद में आया, इससे पहले भी एक रिश्ता मौजूद है, ये अख़ुवत और भाईचारे का बालतर मरहला है। इससे पहले जो मरहला है वो भी याद रखे जाने के काबिल है और वो इंसानियत के रिश्ते के हवाले से है। और फरमा आपने वो भाईचारे का मरहला इंसानियत के रिश्ते के एतबार से है जिसको साहिब ने जो बरागा ने बयान किया है मालिक अश्तर नखी के नाम, जो आपका अहदनामा है जिसको अक़वाम मुत्तहिदा की पेशानी की जीनत बना के लटका दिया गया और कहा दुनिया इंसानियत का सबसे बेहतरीन दस्तूर पुरनूर है, दुनिया इंसानियत का सबसे बेहतरीन दस्तूर पुरनूर जिसको मिजाज शना से मिजाज रिसालत और अदब शना से अदाए नबुव्वत, जो जब मैदान कारजार में उतरे और उसकी तलवार चले तो माँ बहन अर्ज़ो समा सरदार मलाइका का नगमा गूंजने लगे, ला फता इल्ला अली ला सैफा इल्ला ज़ुल्फ़िकार। और अगर उसका दस्ते पुर बरकत कलम उठा ले तो वो इस्लाम को इन्ना फतहना लका फतहन मुबीना फतह मुबीना तक करे, वो मिजाज शना से मिजाज रिसालत और अदब शना से अदाए नबुव्वत। उसका मकाम ही इतना बुलंद है कि तारीख़ इब्न असाकिर में, अब यह अहल सुन्नत की बड़ी किताबें हैं जिनमें मौला कायनात के ऐसे फ़ज़ाइल बयान किए गए कि कुछ तो ऐसे हैं जो आपकी समातों से गुजरे हैं मगर कुछ ऐसे हैं जो आप तक भी नहीं पहुँचे, मगर अहल सुन्नत अकाबरीन ने उन फ़ज़ाइल की ऑथेंटिसिटी के साथ उनको पैगम्बर गिरामी इस्लाम की ज़बान वही तर्जुमान से बयान किया है। जैसा कि तारीख़ बगदाद में उसकी जल 13 में मौला कायनात की जो फजीलत बयान की गई है, अक़ल इंसानी गिरता हैरत में है, हम तो उनके इन फ़ज़ाइल को मानते ही हैं लेकिन बरादरान ने जो मौला कायनात के फ़ज़ाइल पाक पैगंबर की ज़बान से बयान किए और ऐसे फ़ज़ाइल बयान किए कि फरमाया कि मौला कायनात अली जो तारीख इब्न असाकिर में मौला कायनात की फजीलत बयान की गई वो तो उन्होंने कहा कि पाक पैगंबर ने फरमाया इम्तहिनु औलादकुम हुब्ब अली इब्न अबी तालिब अलैहि सलाम फइन अहब्बहु फमन अहब्बहु फहुव मिनकुम वमन अबगज़हु फलैस मिनकुम। हैरत अंगेज़ है, उस ज़माने में, पहले थोड़ी सी वजाहत कर दूँ,
कि वो ज़माना पुराना था, उस ज़माने में ये सहूलियात नहीं थी जो आज के दौर में हैं, और सफ़र लंबे होते थे, और किसी ताजिर को, बिजनेसमैन को, किसी भी शख्स को, किसी भी अम्र की अंजामदही के लिए जब सफ़र पर जाना पड़ता था तो बहुत सी रास्ते में मंजिलें होती थीं और छः छः महीने लग जाते थे, अपनी फैमिली से दूर रहते थे, एक दूसरे की ख़बर नहीं होती थी, ख़त व किताबत का कोई सिलसिला नहीं था, कोई कम्युनिकेशन नहीं थी, बाज़ औक़ात हालत सफ़र में लोग मर भी जाते थे। तो जब वो सफ़र से लौटते थे तो बड़ी नई चीज़ें हो चुकी होती थीं, कोई मर चुका है, कोई पैदा हो चुका है, वो आपकी तवज्जो है, तो ऐसे मसाइल होते थे। तो उस ज़माने में कुछ लोग होते थे, अब ज़ाहिर है जो मुसलमान है, कलमा गो है, तो वो उसको ज़िम्मेदार होना चाहिए, मुसलमान को, आका की उम्मती को इतना ज़िम्मेदार होना चाहिए कि उसको ये मालूम हो कि ये मेरे फ़राइज़ हैं, ये मेरे वाजिबात हैं, उसको अच्छाई बुराई के दरमियान तमीज़ मालूम होनी चाहिए। ये इस्लाम इंसान के एक मजहबी इंसान होने के लिए सिर्फ ज़रूरी नहीं बल्कि एक कामयाब इंसान होने के उसूल हैं। जैसा कि साहिब नहजुल बलागा ने फरमाया है कि अल मुल्क यबका मअल कुफ्र वला यबका मअज़्ज़ुल्म, मुल्क बादशाहतें सल्तनतें कुफ्र के साथ बच जाती हैं लेकिन जुल्म के साथ नहीं बचती। गौर किया आपने, अल्लाह का इनकार कर दे सल्तनत बच जाती है लेकिन अगर इंसानों पे जुल्म करे तो जुल्म से सल्तनतें नहीं बचती। कलामुल इमाम, इमामुल कलाम, तो ये हकीकत है कि वो तो अलग बात है कि एक मुसलमान होने के नाते से हम अपनी ऑडियंस से ये कहेंगे कि ख़बरदार तुम कुछ भी हो जाए, तुम्हारा इसमें दुनिया में कोई फ़ायदा हो या ना हो लेकिन तुम रज़ाए मौला को अपने मंजर निगाह पर रखो, मशीयत इलाही के तकाज़ों को पूरा करो, मनशाए इलाही की तकमील के लिए कमर हिम्मत बांधो, हुसूल रज़ाए रब के लिए अपनी सलाहियतों को सर्फ करो। इंसान मोमिन की यही शान है। लेकिन वैसे ये है कि अगर कोई मोमिन ना हो, मुसलमान ना हो, मुसलमान भी ना हो, ला मजहब हो, लेकिन अगर वो इन उसूलों को अपना ले तो ज़िंदगी में कामयाबी हासिल करता है। ये जो इस्लाम ने उसूल मुतारिफ़ कराए हैं, सच बोलना, फ्रॉड और हेरा फेरी से ख़ुद को बचाना, जैसा कि मैंने गुजारिश किया था कि अमेरिका में यहूदी लॉयर्स को पसंद किया जाता है क्योंकि वो जेन्युइन है, वो आपका केस लड़ते हैं और सही नतीजा देते हैं, लेकिन मुसलमानों को पसंद नहीं किया जाता है क्योंकि मुसलमान खयानत का इर्तिकाब करते हैं। और इसीलिए जॉर्ज जुलैक ने कहा था, मुसलमानों शर्म से मर जाओ, तुम उसके मामूम हो, उसके पैरोकार हो, तुम्हारा वो इमाम था कुतिला फी मेहराब ही लिशिद्दत अदले ही, जिसको उसके मेहराब इबादत में उसकी शिद्दत अदालत की वजह से मारा गया। उसने कहा बादशाह हुक्मरान रूलर्स मारे जाते हैं करप्शन और खयानत की वजह से, लेकिन तुम्हारा तन्हा इमाम और सरदार अली ऐसा है, अल इमामुल अली सौतुल अदालतिल इंसानिया, क्या खूबसूरत उसने किताब का नाम ही, उसने क्या उम्दा ताबीर के इनमान किया है, तजवीज़ किया है, अल इमामुल अली सौतुल अदालतिल इंसानिया, वॉइस ऑफ ह्यूमन जस्टिस, मौला कायनात को उसने कहा अदालत इंसानी की आवाज़। और उसी में उसने कहा है कि अली आदिल नहीं थे बल्कि अली ऐन अदालत थे, अली सिर्फ आदिल नहीं थे बल्कि अली उस मंबा व मरकज़ का नाम है जहाँ से अदालत के चश्मे फूटते हैं। तो कहता शर्म महसूस करो, तुम्हारा इमाम वो था कुतिला फी मेहराब ही लिशिद्दत अदले ही, जो शिद्दत अदालत की वजह से मेहराब इबादत में मारा गया। लेकिन अफसोस का मकाम है, अनफॉर्चुनेटली मुसलमान ऐसे करते हैं, खयानत का इर्तिकाब करते। अब अगर कोई नॉन मुस्लिम इंसाफ को, सदाकत को, दयानतदारी को अपना ले तो वो कामयाब ज़िंदगी गुजारेगा, उसका बिजनेस चमक जाएगा, उसका कारोबार आगे बढ़ेगा, उसको और बहुत से बेनिफिट्स मिलेंगे, बेशक उसका रोज़े आखिरत पर किसी का इतिकाद ना हो, लेकिन जब वो इस्लाम के इन सुनहरी उसूलों को अपनाएगा तो उसको फवायद बिलाशुबा हासिल होंगे, उसको ये सारे फवायद।
तो मौला कायनात अली तो उस अर्ज़ कर रही थी कि अगर आपको ये एक उसूल है, ये जो हमारा अहद मुतकाबिल है, समझ लें आप एक दूसरे के साथ ताख़ुद मुतकाबिल, यानी हमारे जो एक दूसरे के साथ ताल्लुकात हैं तो उनमें हमारे ऊपर ज़िम्मेदारियाँ आयद होती हैं, हस्बैंड वाइफ, बच्चे, माँ बाप और औलाद और सिबलिंग्स, रिश्तेदार और एक्सटेंडेड फैमिली, आपकी नेबरहुड, आपके और चाहने वाले शहर के दूसरे लोग, उनके साथ हर एक के साथ एक अलग नौइयत का आपका ताल्लुक है। अगर उस ताल्लुक को फ़रोग देने के लिए आप इस्लाम के इन सुनहरी उसूलों पर अमल पैरा हो जाएं तो वो ताल्लुक कभी कमज़ोर नहीं पड़ सकता, और ये सारे रिश्ते इंसान की स्ट्रेंथ बन जाते हैं। अहसन इलैहिम वरफस माफी अईदीहिम, जब उनको ज़रूरत पड़े तुम उनकी मदद के लिए खड़े हो जाओ, और उनसे कभी कोई तवक्को ना रखो। और इस्लाम का सुनहरा उसूल ये भी है कि जब आप दूसरे के अपनी फैमिली में, जो आपकी अपनी फैमिली है, जब आप अपनी फैमिली में किसी दूसरे शख्स के, मसलन हस्बैंड वाइफ में, एक दूसरे के एतमाद को हासिल करना चाहते हैं तो ये म्यूचुअल ट्रस्ट बहुत ज़्यादा ज़रूरी है ज़िंदगी के सफ़र को आगे बढ़ाने के लिए, वरना बहुत सी मुश्किलात पैदा हो जाती हैं और ये सफ़र आगे नहीं बढ़ सकता। जब आपको ये ट्रस्ट, ये एतमाद हासिल करना है तो उसके लिए पहले आपको अपने अंदर ऐसी करतूत पैदा करना पड़ेगी। ये नहीं हो सकता कि आप अपने लाइफ पार्टनर से या अपने फैमिली मेंबर से कहें कि तुम सब मुझ पे एतमाद कर लो। पहले आप अपने आप को ऐसा बनाएं वो आपकी ज़बान से झूठ ना सुनते हो, आप में वो अदल व इंसाफ देखते हो, इंसाफ के तकाज़ों को पूरा करने वाली तबीयत हो आपकी, आपको सच बोलने की आदत हो, आपको हेरा फेरी की आदत ना हो, आपको फ्रॉड की आदत ना हो, आपको गलत बयानी की आदत ना हो, आपको बात बदल देने की आदत ना हो। ये बड़ा बहुत बड़ा नक्स है, लोग बात करते हैं वो करते चले जाते हैं, बदल जाते हैं। कुरान ने कहा कुल्लु कौलन सदीदा, एक गुड कॉन्वर्सेशन के लिए इस्लाम ने 12 उसूल बताए हैं कुरान करीम में। जुमला आपको एक बोलना है और उसूल 12 बता दिए गए। सुनो दो कानों से, देखो दो आंखों से, और बोलने के लिए सिर्फ एक जबान है, और उसको भी एक कैद खाने के अंदर बंद किया हुआ है, इसके बावजूद ये बदबخت ठहरती ही नहीं। इस जबान के जराइम इतने ज़्यादा बयान किए हैं, मुहासबतुल नफ्स बहुत से उलमा ने किताब लिखी है सेल्फ असेसमेंट के नाम से, मुहासबतुल नफ्स अरबी में, बहुत से मुज्तहिदीन, जिसमें उन्होंने मोर देन 100 सिंस, बड़े गुनाह, मेजर सिंस जो जबान से मरबूत बतलाए हैं कि जिनका ताल्लुक इंसान की जबान से, कहा अगर आका ने अपना हाथ अपनी ज़बान की जानिब उठा के कहा कि अगर इसको संभाल लो तो तुम्हारी ज़िंदगी संभल जाएगी, तुम्हारी हर चीज़ की हिफाजत है अगर सिर्फ इसको संभाल, बवक्ते ज़रूरत इसे मुँह से निकालो और उस ज़रूरत का तायुन करना होगा तुम्हें तालीमात अहले बैत की रोशनी में, कहाँ इसको इस्तेमाल करने की ज़रूरत पेश आती है। अगर ज़रूरी चीज़ों के लिए इसको इस्तेमाल करें तो सारा दिन ये ताले ही में रहे। ज़रूरी बातें इतनी कम हैं, अगर आपको टू दी पॉइंट बात करनी हो, अगर आपको सच ही बोलना हो। मैं बहुत साल पहले जब स्टूडेंट थी, 20 साल पहले की बात है, जब मैं ईरान में होती थी, तो मैं स्टूडेंट थी तो मैं दुबई जाती थी तकरीर के लिए, मुहर्रम उस ज़माने में गर्मी में आता था, तो जब मैं वहाँ जाती थी तो दुबई के मिडल ईस्ट के मुख्तलिफ स्टेट्स में, वो जब मेरा अशरा होता था तो अक्सर लोग अपनी फ़्लाइट पाकिस्तान के लिए थोड़ी बढ़ा लेते थे कि वो मेरी मजालिस अटेंड करके पाकिस्तान आए, क्योंकि गर्मियों की छुट्टियाँ होती थी तो लोगों को वही टाइम मिलता था अपने मुल्क को विज़िट करने के लिए। तो मैं दुबई गई हुई थी तो मेरा अशरा वहाँ चल रहा था, यही मुहर्रम के बाद के अशरे जो होते हैं, तो उसमें एक खातून मुझे कहने लगी, मुझे आज तक उनकी बात नहीं भूली, कराची की खातून थी,
तो कहने लगी कि अक्सर लोगों ने अपनी फ़्लाइट आगे करवाई तो उन्होंने भी थोड़ी सी एक्सटेंड करा ली थी मेरी मजालिस के लिए। कहने लगी कि खानम अब मुझे ये समझ में नहीं आता कि मैंने जो अपनी फ़्लाइट आगे बढ़ाई उस पर मैं रोऊँ या हंसूँ, खुशी करूँ या गम। तो मैंने कहा क्या हुआ? कहने लगी कि असल में बात ये थी कि आपकी मजालिस के शौक में हमने अपना थोड़ा डिले करा दिया अपनी फ़्लाइट, तो अब दो साल के बाद हमें पाकिस्तान जाना होता है, बहन भाइयों से मिलना होता है, तो अब आपकी मजालिस सुनी है तो बात तो कोई करने के लिए रही नहीं, तो अब कैंसिल ही करा देते हैं फ़्लाइट। तो मैंने कहा ऐसी क्या बात? कहने लगी कि खुदा जानता है, आपने कहा था अपनी असेसमेंट करें, मैंने ख़ुद को असेस किया तो खुदा जानता है हमारी तो हर बात होती ही गीबत में है, रिश्तेदारों की गीबत की, मिलने वालों की बहन भाइयों को। कहने लगी यही तो एक हमारी एक इन्जॉयमेंट होती है, तो अब वो ख़त्म हो गई तो अब मुझे पाकिस्तान जाने से क्या दिलचस्पी रहेंगे, अब बेहतर है कि मैं यहीं पर रहूँ। तो बात यह है कि अगर टू दी पॉइंट हम बात करें तो बात बहुत कम रह जाती है, अगर आप इतनी एहतियात करें, आज से प्रैक्टिस करके देखें, आप इतनी एहतियात करें कि आपको किसी की जानिब तंजिया इशारा नहीं करना, आँख से भी नहीं करना, हाथ से भी नहीं करना, आपको जबान से किसी के बारे में कुछ बुरा कहना नहीं, कोई कह रहा हो तो आपको सुनना नहीं यानी दिलचस्पी नहीं लेनी, तो फिर जबान का इस्तेमाल क्या रह गया? फिर तो बहुत कम रहा। इसलिए ज़बान का इस्तेमाल है ही बहुत ज़्यादा कम। तो जब शख्स ने आके सरकार से कहा था अखबरनी अंजमी अल इस्लाम, जितना इस्लाम है सारे का सारा मुझे एक लफ्ज़ में समझा दीजिए, तो आका ने फरमाया लफ्ज़ की ज़रूरत ही नहीं, फ़ाउमा बियदे शरीफ इला लिसानी, आका ने उंगली से ज़बान की जानिब इशारा किया, कहा अगर इसको संभाल ले तो ये पूरे का पूरा इस्लाम है। तो अगर हम इस्लाम के इन सुनहरी उसूलों पर अमल करें, महीना दो महीने छः महीने में आपकी फैमिली को भी पता चल जाएगा कि ये शख्स एतमाद के काबिल है, कम्युनिटी को भी अंदाज़ा हो जाएगा कि ये शख्स काबिल एतमाद है, आपके अहले शहर को भी अंदाज़ा हो जाएगा, सब लोगों को पता चल जाएगा कि ये शख्स काबिल एतमाद है। तो अपने लाइफ पार्टनर का एतमाद लेने के लिए अपनी फैमिली में अपनी शख्सियत को पहचानवाना ज़रूरी है, अपने मिलने वालों में पहचानवाना ज़रूरी है। आपकी बात ऐसी हो कि आपको बात से बदलना ना पड़े, जुमला एक कहना है, कुरान ने 12 उसूल मुतारिफ कराए, जब ज़बान से जुमला निकालना है तो कौलन करीमा, बुजुर्गवारी को पेश नज़र रखना, अपनी अजमत को पेश नज़र रखना, हुस्ना कुलुलिन्ना से हुस्ना, हसीन तरीन जेबा तरीन जमील तरीन बात कहना, बाकीज़ा तरीन बात कहना, कुलु कौलन सदीदा, ऐसी बात कहना कि तुम्हें उससे फिर बदलना ना पड़े, शर्मिंदगी उठाना ना पड़े, उस बात से बदलना ना पड़े। वो मैंने अर्ज़ किया था कि ख्वाजा नसीरुद्दीन तूसी से किसी ने पूछा आपकी उम्र कितनी है, उन्होंने कहा 40 साल। 40 साल के बाद फिर पूछा कितनी है, उन्होंने कहा 40 साल। कहा आपने तो 40 साल पहले कहा था 40 साल। उन्होंने कहा कि मोमिन बात कभी बदलता नहीं, वो बात करता है जिस पे कायम रहे, तो इसलिए मेरी उम्र 40 साल ही है क्योंकि मैं अपनी बात को तब्दील नहीं करूँगा। ये तो मजाक है, लेकिन बहरहाल मोमिन की बात ऐसी होनी चाहिए कि कभी उसको बात को बदलना ना पड़े, पहले ही सोच के बात करे, पहले सोचो फिर तोलो फिर बोलो और फिर मोती रोलो। जो पहले सोचता है फिर तोलता है फिर बोलता है वो मोती रोलता है। अच्छी बात करो ज़बान से, ऐसी बात करो जिससे तुम्हारी इज्जत हो। तो अपने अफराद खानवादा में अपनी इज्जत को कायम करने के लिए, अपनी शख्सियत का लोहा मनवाने के लिए इंसान को कुछ सुनहरे उसूल अपनाना पड़ते हैं, फिर दूसरे आपकी ज़ात पर एतमाद करते हैं। लेकिन इंसान से जब पे दर पे गलतियाँ होती हैं और ख़ास तौर पर ज़बान की गलतियाँ, गलत बयानी, फिर दूसरों का एतमाद नहीं रहता। और बाज़ लोग
इस वजह से बहुत ज़्यादा नुकसान उठा जाते हैं। तो पुराने ज़माने में सफ़र ऐसे होते थे कि मर्द देर तक घर से बाहर रहते थे, अक्सर जब वो लौटते थे तो बहुत से हालात तब्दील हो गए। बाज़ लोग नाऊज़ु बिल्लाह माअज़ अल्लाह कुछ ऐसी परेशानी का शिकार भी हो जाते थे, बच्चा हुआ तो ये बच्चा किसका है। तो उस ज़माने में तो DNA टेस्ट नहीं होता था, तो हुजूर ने एक DNA मुतारिफ करा दिया और इसको इब्ने असाकिर ने, तारीख इब्ने असाकिर में उसने इसको तहरीर किया है कि जो हुजूर ने DNA मुतारिफ कराया, हुजूर ने फरमाया इन तहनु औलादकुम हुब अली इब्न अबी तालिब अलैहि सलाम। और ये ऐसा DNA है, ऐसा टेस्ट है जिसका नतीजा हमेशा 100% एक्यूरेट आता है। आका के अल्फाज हैं, अहले सुन्नत बरादरान ने नकल किया, या फरमा अय्युहन नास इम्तहिनु औलादकुम बिहुब्बि अली इब्न अबी तालिब अलैहि सलाम फमन अहब्बहु फहुवा मिन्हु वमन अबग़ज़हु फलैसा मिन्हु। अपनी औलाद का DNA टेस्ट कराना चाहो तो अली का नाम लो, अगर उसके चेहरे पे शादाबी आ जाए, रौनक आ जाए, फरहत आ जाए, उसकी आंखों में चमक आ जाए, उसके चेहरे पे मोहब्बत के आसार नुमाया हो जाए, तो फहुवा मिनकुम, उसे सीने से लगा दो, वो तुम्हारा ही बच्चा है। मौला कायनात के नाम से ताजगी ना आए तो फिर समझ लो कि उसका तुमसे कोई ताल्लुक नहीं। और फिर तारीख इब्ने असाकिर में अम्मार इब्ने यासिर से इस रिवायत को नकल किया, या अम्मार इब्ने यासिर का मकाम बारगाह नबवी में बहुत ज़्यादा बुलंद है। ये वो कदावर सहाबी हैं जो मैदान सिफीन में मौलाए कायनात की हक्कानियत को पहचानने के लिए, बल्कि हक्कानियत को पहचानवाने के लिए, जब अम्मार इब्ने यासिर की शहादत हुई तो अम्मार ने पुकार पुकार के कहा, लोगों देख लो, सादिक मुसद्दक ने फरमाया था या अम्मार तक्तुलु काफ़िअतुम बागिया, अम्मार तुझे एक बागी गिरोह कत्ल करेगा और तू शहादत से फौरन पहले दूध की लस्सी पिएगा। तो लोगों आओ देखो, मैं दूध की लस्सी पी रहा हूँ और मुझे जिस गिरोह ने मारा है वही बागी है, तो समझ जाओ कि अली इमाम बरहक है। यानी अली की हक्कानियत को पहचानवाने के लिए अम्मार इब्ने यासिर की शख्सियत इतनी बड़ी थी कि जब अम्मार ने कह दिया तो फिर लोग उस बात पे एतमाद करेंगे, इतना अम्मार का मकाम बुलंद है। तो अम्मार ने इस रिवायत को नकल किया, तारीख़ बगदाद में ख़तीब बगदादी ने इसको नकल किया, जिल्द नंबर 13 है, सफ़ा नंबर 187 है। उसमें वो कहता है कि आका ने फरमाया अम्मार इन रईता अलियन कद सलक वादियन वसलक अन्नास वादियन गैरा फसलुक मा अली बदअन नास। अम्मार अगर तू देखे कि सारी दुनिया जमा हो के सारी दुनिया एक रास्ते पर चल पड़ी, वक़द सलक अलियन वादियन गैरा, और अली इब्ने अबी तालिब एक अलग डायरेक्शन में तने तनहा चल दिए, फसलुक मा अली, अली का दामन थाम ले। तो अम्मार ने कहा या रसूल अल्लाह, तो वो जो सारी दुनिया है उसका क्या करूँ, अकेले अली का दामन थाम लो तो सारी दुनिया तो उधर चल दी। तो आका ने फरमा दाइन नास, उनको दफा करो, तो दफा करो, अली का दामन थाम लो, अली के साथ चलो। और फिर आका ने इस हदीस को मज़ीद तकवीत देने के लिए दस्ते दुआ बुलंद किए और फरमाया अल्लाहुम्मा अदरिल हक हैसो दारा अली, परवरदिगार हक को उधर उधर मोड़ दे जिधर जिधर अली मुड़ जाए, हक को उधर उधर मोड़ दे जिस जिस जानिब अली मुड़ जाए। और फिर अहले सुन्नत बरादरान ने मौला कायनात के बारे में एक रिवायत नकल की है, एक तो
शेख सुलेमान हनफी कुंदूजी जनाबी उल मवद्दा उनकी शोरा आफाक किताब है जिसमें वो रकम तराज हैं और किताबुल फिरदौस में भी इस हदीस को नकल किया गया कि पाक पैगंबर ने फरमाया कि इन्ना अला सिरात लअकबा, पुल सिरात के ऊपर एक घाटी है तो ला यजूज़ अहद इल्ला बिजवाज़ मिन अली इब्न अबी तालिब अलैहि सलाम। वो कहते हैं शेख सुलेमान हनफी कुंदूजी कि पाक पैगंबर ने फरमाया उस घाटी के ऊपर से गुजरना मुमकिन नहीं, जो भी गुजरेगा वो गिर जाएगा। फरमाया कि इल्ला बिजवाज़ मिन अली इब्न अबी तालिब अलैहि सलाम, सिर्फ उस घाटी के ऊपर से वही गुजर सकेगा जिसके सीने में विलाए अली इब्न अबी तालिब का चराग रोशन होगा। और फरमाया कि अर्रूह वर्राहा والفلاح والفلاح والنجاح والبركة والعفو والعافية والمعافاة والنصرة والرضا والقربة والقرابة والنصر والظفر والتمكين والسرور والعزة من جانب الله عز اسمه لمن أحب علي بن أبي طالب عليه السلام وبالاه وأتم به وأكرم علي أن أدخله في شفاعتي وحق على الله عز اسمه أن يستجيب فيهم دعائي وهم أتباعي ومن تبعني فإنه مني। आखने फरमाया कि जिसने अली इब्न अबी तालिब से मोहब्बत की और उनके अबनाए मासूमीन से मोहब्बत की और उसने अपनी इस मोहब्बत का इजहार किया, ये इजहार ही है जैसे हम मजालिस अज़ा बपा करते हैं, महाफिल बपा करते हैं उनकी याद में। तो आखा ने कितनी चीज़ें बताई, अर्रौह वर्राह वल्फलाह वल्फलाह वस्सआदत वन्नजाह वल्बरकत वल्अफ़ वल्आफिया वल्मुआफात वल्बुश्रा والرزوان والقرب والنصر والقرابة والزفر والسرور والتمكين والمحبة والعزة من الله عز وجل। फरमाया राहत उसके लिए है, आसूदगी उसके लिए है, फलाह यानी कामयाबी, नजाह यानी कामरानी, फलाह सलाह सआदत उसके लिए है और अफ़ मुआफ़ी आफियत हमजहत उसके लिए है, वल्बुश्रा अल्लाह की जानिब से खुशखबरी उसके लिए है, वन नुसरा नुसरत इलाही उसके लिए है, इमदाद गैबी इलाही उसके लिए है, वर रज़ा अल्लाह की रज़ा उसके लिए है, वन क़ुर्ब वल क़राबा अल्लाह का क़ुर्ब भी है उसकी क़राबत भी है उसके लिए, वस सुरूर वल तमकीन वल इज़्ज़ा और उसके लिए हमेशा हमेशा की खुशी है, वल तमकीन जन्नत में खुलूद है यानी जन्नत में जाने वाले को ये नहीं कहा जाएगा कि अब तुम मकान खाली कर दो, खुलूद है, वत तमकीन वस्सुरूर सुरूर उसके लिए है, खुलूद उसके लिए है, वल महब्बा अल्लाह की महब्बत उसके लिए है, लमन अहब्बा अली इब्न अबी तालिब जो अली इब्न अबी तालिब से महब्बत करे, व अतम्मा बिही उनको अपना इमाम माने, व अकर्रा बिफज़ले ही उनकी फजीलतों का एतराफ़ करे, जो जो फ़ज़ाइल खालिक कायनात ने उनको अता किए। अलबत्ता ये अलग बात है कि इंसान उनकी फजीलतों का एतराफ़ कर कैसे सकता है, इसलिए कि लौ अन्नल गियासा अक़लाम वल अशजार अक़लाम वल बहर मिदाद वल जिन्न हुस्साब वल इंस कुत्ताब लम यबलुगु मिशार मा नतका लम यबलुगु इला मिशार मा नतका बिल रसूल सादिक। उनके फ़ज़ाइल तो इतने ज़्यादा हैं, उनके फ़ज़ाइल का इंसान एतराफ़ तो तभी करेगा जब उसको उनके फ़ज़ाइल से आगाही हो, और वो तो वो मंबा फ़ज़ाइल साथ है कि जब से इंसानियत पैदा हुई तुरुए सुबह क़यामत तक अगर सारे के सारे जिन हिसाब करने वाले बन जाएं, वल इंसु कुत्ताब इंसान लिखने वाले बन जाएं और सारी दुनिया के दरख्त कलम बन जाएं और सारी दुनिया के दरिया स्याही समंदर स्याही बन जाए और सारी दुनिया के सहरा कागज बन जाए, तो लम यबलुगु इला मिशार मा नतका बिह रसूल सादिक उसका दसवां हिस्सा भी बयान नहीं कर सकते जो रसूल गिरामी इस्लाम ने मौला कायनात के फजाइल बयान किए। और फजाइल भी इस अंदाज के हैं कि खुद मौला कायनात ने बाज़ जगहों पर जो बयान किए और मनाकिब
आले अथार में इब्ने शाहरा शोक की किताब में मौलाए कायनात के जो फजाइल तहरीर किए गए उनमें से कुछ फजाइल हैं जो मौलाए कायनात की ज़बान से बयान किए गए, उनमें से कुछ खसलतें हैं जो बयान की गईं, और एक मौलाए कायनात की फजीलत है जो अहले सुन्नत के एक बड़े आलिम दीन ने, बहुत से उलमा ने अपनी किताबों में तहरीर की, लेकिन एक आलिम ने नीचे तबसरा भी किया है मौलाए कायनात के उस इल्म लदुनी के बारे में जो फजीलत बयान की मौलाए कायनात की। तो वो जो 10 फजाइल एक मकाम पर यकजा बयान किए गए वो भी अहले सुन्नत बरादरान ही ने बयान किए, मगर उससे पहले कहते हैं कि खलीफा अव्वल ने कहा समेत तो सैयदती फातिमा तकूल लैलतन दखल बी अली इब्न अबी तालिब अलैहि सलाम समितुल अर्ज तुहद्दिसुहु व युहद्दिसुहा। जब मैं अली इब्न अबी तालिब के घर में गई तो पहली रात अपने वालिद से बयान करती हैं मैंने अजीब मंजर देखा, समितुल अर्ज तुहद्दिसुहु व युहद्दिसुहा, मैंने देखा जमीन बोल रही है, और जब मैंने देखा तो समितुल अर्ज तुहद्दिसुहु व युहद्दिसुहा, जमीन अली से बातें कर रही थी, अली जमीन से बातें कर रहे थे। ये खलीफा अव्वल ने बयान किया, खलीफा अव्वल ने बयान किया, और वो रिवायत शेख सुलेमान हनफी कुंदूजी ने बयान की है मौलाए कायनात के फजाइल के बारे में, और ख़ुद मौलाए कायनात ने जो अपने फजाइल बयान किए नैजुल बरागा में मौजूद हैं। वला वो आका ने फरमाया कि वक़द आलिम तो मौज़ेम रसूलिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बिल क़राबतिल क़रीबा वल मंज़िलतिल ख़सीसा, वो एक तूलानी खुतबा है आपका जो आपने इरशाद फरमाया है कि वज़ा अली फ़ी हिजरही व अना बलदुन, कि मैं जब छोटा सा शीरखार बच्चा था तो हुजूर मुझे किस तरह से रखते थे। मगर यहाँ पे एक हदीस है जिसमें 10 फजीलतें मौलाए कायनात की बयान की गई हैं, और इस हदीस को भी अहले सुन्नत बरादरान ने बयान किया कि उन्होंने कहा कि काना अशरुल लअली इब्न अबी तालिब अलैहि सलाम मिन रसूलिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम लम युता अहद क़ब्लहु व लम ला युता अहद क़ब्लहु व लम युता अहद बादहु, ना अली से पहले किसी को वो फजीलतें मिली और ना अली के बाद मिली। जो 10 फजीलतें सिर्फ और सिर्फ अली को मिली। अब आपके जहन में ये ख्याल आएगा कि अली तो मंबा फजाइल है, अली तो सरचश्माए कमालात है, अली तो मजमाए फजाइल है, अली तो गुलदस्ताए कमालात है, तो 10 फजीलतें क्यों बयान की गई, ये क्या बात हुई कि ये 10 फजीलतें कहीं और किसी को नहीं मिली। तो इससे मुराद ये जो हदीस याद रखिएगा, ये जो कहा जाता है कि ये किसी और को नहीं मिली, तो इससे मुराद और से मुराद हम लोग नहीं हैं, और से मुराद पैगंबर के अस्हाब नहीं हैं। जैसा कि इमाम अहमद इब्ने हम्बल ने अपनी किताब में लिखा है, पहले तो किताब में उन्होंने लिखा मा जाआ लिअस्हाब रसूलिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि व आलि वसल्लम मिन अल फज़ाइल मा जाआ अली इब्ने अबी तालिब रज़ियल्लाहु अन्हु, उन्होंने कहा कि जो जो फजाइल अली इब्ने अबी तालिब को मिले अस्हाब रसूल में से किसी को उनमें से किसी फजीलत का कोई हिस्सा नहीं मिला। लेकिन यहाँ मुराद इन 10 फजीलतों से ये नहीं कि अस्हाब को वो 10 फजीलतें नहीं मिली। आपसे अर्ज़ करती हूँ कि मुराद क्या है। ये जो इमाम अहमद इब्न हम्बल ने कहा था कि जब लोग वहाँ बैठे थे और डिस्कशन चल रही थी, गुफ्तगू चल रही थी कि खुलफाए राशिदीन की खिलाफतें कैसी थी, उनका तर्ज सियासत कैसा था, वो कितने कामयाब थे, कितने नाकाम थे, अल्लाह को कितने महबूब थे, कितना उनका मकाम बुलंद था तीनों खुलफा का, वो बातें करते रहे करते रहे करते रहे, रात काफ़ी गुजर गई। तो उसके बाद उनका बेटा कहता है, इमाम अहमद इब्न हम्बल बेटा कहता है कि एकदम चौथे खलीफा पर बात आई तो ज़कर व अलिया सुम्मा ज़कर व अलिया, उन्होंने अली की बात करना शुरू की। तो मेरा बाप जो पहले बड़ी गर्मजोशी से उनके साथ उस डिस्कशन में हिस्सा ले रहा था, उसने अपना सर झुका लिया और चेहरे पर बेजारी आ गई। तो उन्होंने कहा कि पहले तो खुलफा के फजाइल बयान हो रहे थे, उनका तर्ज सियासत बयान हो रहा था, उनकी कामयाबियां नाकामियां डिस्कस हो रही थी, तो आप हमारे साथ पार्टिसिपेट कर रहे थे, तो अब जब अली इब्ने अबी तालिब का नाम आया खलीफा चहारों का तो आप खामोश हो गए। तो कहता है कि मेरा वालिद
जिसने फसकता अभी बलम यकुल शई, जिसने सर झुका लिया था और उसने एक लफ्ज नहीं बोला था और चेहरे पे बेजारी थी, फरफा रहा सब, एकदम गुस्से से सर को बुलंद किया और उसने कहा, या हाउलाए ओ बदबख्तो, जकर तुम अलिया वल खिलाफा, तुम अली का किसके साथ जिक्र कर रहे हो? तुम कहते हो हमने खुलफा का तज़किरा किया तो अब हम चौथे खलीफा, जकर तुम अलिया वल खिलाफा, तुम किसका किसके साथ जिक्र कर रहे हो? तुम्हें शर्म नहीं आती? ला युकासु बिहाउला इन्नहु मिन अहले बैत नबी, तुम अली का किससे? उन्होंने कहा अली भी तो खलीफा थे। उन्होंने कहा अफसोस है तुम पे, जकर तुम अलिया वल खिलाफा, अली और खिलाफत का तुम जिक्र कर रहे हो? खुदा की कसम ये खिलाफत ने तो अली को कुछ नहीं दिया, अली है जिसने खिलाफत को इज्जत औज और अजमत और शराफत अता की है, और ये उसकी ज़ाते गिरामी है जो मक्का मुकर्रमा में जनाब अब्बास ने जब खुतबा दिया था तो कहा था कि अल्लज़ी शर्रफ़ा बिही मक्का था व मिना, और सिर्फ जनाब अब्बास के अल्फाज नहीं हैं, आइम्मा मासूमीन के हैं, अली वो है जिसकी वजह से मक्का व मिना को शराफत मिली, मक्का व मिना को मकाम मिला, अजमत मिली। तो अर्ज़ कर रही थी कि जब कहा जाए कि ये वो फजीलतें हैं जो किसी और को नहीं मिली, तो इससे मुराद ये नहीं होती कि वो फजीलतें सहाबा में से किसी को, असहाब में से नहीं मिली, खुलफा में से किसी को नहीं मिली, इससे मुराद ये है कि अंबियाए इलाही में से किसी को ये फजीलत नहीं मिली जो अली को मिली। तो वो फजीलतें क्या हैं? मौला ने इरशाद फरमाया कि पैगंबर ने फरमाया, या अली अंता अखीफ़ दुनिया व अंता अखीफ़ आखिरा व अंता अक़रबुन नास मौक़िफ़ मिन्नी यौमल क़ियामा व मंज़िली व मंज़िलुका मुतबाजिआन का अखिल का मंज़िलतिल अख़वैन व या अली अंता खलीफ़ती व अंता वज़ीरी व अंता वलीयी अंता أنت الوسي وأنت الولي وأنت الوزير عدوك عدوبي وعدوبي عدوب الله وبليك بليكي وبليكي بليك الله کہ آقا نے دس فضیلتوں کا ایک ساتھ بیان کیا اور یہ دس فضیلتیں وہ ہیں جو انبیاء اعظام الہی کو بھی میسر نہ آ سکے اور وہ یہ ہے کہ پاک پیغمبر نے فرما انت الاخیف فی الدنیا انت اخیف فی الدنیا تو میرا دنیا میں بھائی ہے و انت اخیف الاخرہ اور آخرت میں بھی تو میرا بھائی ہے وہ انت اقرب الناس موقفا یوم القیامہ اور علی قیامت میں سب سے کلوزسٹ پرسن جو میرے پہلو سے چپکا ہوا ہوگا تو علی ابن ابی طالب ہے نہ کسی نبی مرسل کو اور نہ کسی ملک مقرب کو یہ مقام مولا حاصل نہیں ہو سکتا کہ تو میرے پہلو میں اس طرح ہوگا انت اقرب الناس موقفا یوم القیامہ ویا علی منزلی و منزلک فی الجنت متباجہان کا منزلۃ الاخوین اور علی جب جنت میں جائیں گے تو بھی میں اور تو ایک ساتھ ہوں گے یہ فضیلت بھی کسی نبی کے لیے نہیں اور پھر انت الولی انت الوسیع انت الوزیر عدوک عدوی و عدوی عدو اللہ ولیک ولیی و ولیی ولی اللہ علی انت الوسیع میرا وسیع تو ہی ہے انت الولی طلوع صبح قیامت تک ولی خدا تو ہی رہے گا انت الوزیر میرا وزیر تو ہی ہے جیسا کہ شہید استاد سبط جعفر فرما گئے تیری مسند پہ غیروں کو بٹھلا دیا تیری مسند پہ غیروں کو بٹھلا دیا تو علی عدو بھی عدو اللہ علی تیرا دشمن میرا دشمن ہے اور میرا دشمن عدو اللہ دشمن خدا ہے ولی کا ولی و ولی ولی اللہ تیرا دوست میرا دوست ہے اور میرا دوست اللہ کا دوست ہے یہ دس فضیلتیں ہیں جو خدا نے صرف علی کو عطا کی ہے رسول گرامی اسلام کی مگر ایک اور فضیلت بھی ہے جو آقا نے قال امیر المؤمنین صلوات اللہ علیہ آقا نے خود ارشاد فرمایا فرما ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ادخل لسانہ فی فمی والفتح في قلبي الف باب من العلم والحكمه ومع كل باب الف باب
وَلِذَلِكَ لَوْ سُنِّيَتْ لِي مَسَادَ وَجَلَسْتُ عَلَيْهَا لَحَكَمْتُ لِأَهْلِ التَّوْرَاةِ بِتَوْرَاتِهِمْ وَلِأَهْلِ الْإِنْجِيلِ بِإِنْجِيلِهِمْ وَلِأَهْلِ الْقُرْآنِ بِقُرْآنِهِمْ وَهَذِهِ الْمَرْتَبَةَ لَا تُنَالُ بِمُجَرَّدِ الْعِلْمِ وَلَكِنْ يُتَمَكَّنُ فِي هَذِهِ الْمَرْتَبَةَ بِالْعِلْمِ اللَّدُنِّي مولا کائنات نے فرمایا کہ پاک پیغمبر نے ادخل لسانہ فی فمی جب مجھے زبان رسالت چسائی زکا لی رسول اللہ زکن زکا تو ہر مرتبہ لعاب رسالت کے ذریعے سے انفتح فی قلبی الف باب من العلم والحکمہ ومع کل باب الف باب ولذلک لو سنیت لی وسعدہ آقا نے ارشاد فرمایا کہ ہر مرتبہ جیسے ہی لعاب رسالت میرے منہ میں جاتا تھا ہزار باب علم کے حکمت کے خالق کائنات مجھ پہ باغ کرتا تھا اور ہر باب کے ساتھ ہزار باب اور کھلتا چلا جاتا تھا اور یہ یاد رکھیے گا کہ یہاں سے مراد ہزار سے مراد یہاں پر تھاؤزنڈ نہیں ہے تکثیر ہے یعنی اربوں خربوں جتنا آپ ایگزیجریٹ کرتے چلے جائیں تو آقا نے فرما انفتح لی فی قلبی الف مئات من الحکم ابواب من العلم والحکمہ ہزار باب کھلتا تھا یعنی لاکھوں کھلتے ہر باب کے اندر سے ہزار باب کھلتا تھا والے ذالکا یوں ہی تو خطیب منبر سلونی کا اعزاز نہیں ملا تو فالِ ذالکہ اور اسی وجہ سے لو سنیت لی وسادہ اگر مجھے بٹھا دیا جائے تخت پر اور مجھے کہا جائے دنیا انسانیت کے فیصلے کرو جلست علیہ اور میں اس پر بیٹھ جاؤں لَحَكَمْتُ بَاللَّهِ خدا کی قسم میں ان کے فیصلے کروں گا لِأَهْلِ التَّوْرَاتِ بِتَوْرَاتِهِمْ وَلِأَهْلِ الْإِنْجِيلِ بِإِنْجِيلِهِمْ وَلِأَهْلِ الْقُرْآنِ بِقُرْآنِهِمْ قرآن والوں کا قرآن کے ساتھ فیصلہ کروں گا انجیل والوں کا انجیل کے ساتھ کروں گا تورات والوں کا تورات کے ساتھ کروں گا پوری دنیا انسانیت کے فیصلے ان کے مطابق کروں گا تو اب اہل سنت جو روایت کو نقل کرتا ہے عالم وہ نیچے لکھتا ہے حاضر المرتبہ لا تنالو بمجرد التعلم یہ روایت تو آپ نے بہت بار سنی ہوگی لیکن میں نے یہ جملہ بیان کرنے کے لیے یہ روایت آپ کے سامنے پڑھی ہے وہ کہتا ہے کہ یہ روایت تو عام ہے سب کو معلوم ہے لیکن وہ کہتا ہے کہ حاضر المنزلہ لا تنالو بمجرد التعلم کہتا ہے یہ جو علی کہتے ہیں کہ میں دنیائی انسانیت کے فیصلے ان کے ریلیجن اور مذہب کے مطابق کروں گا پوری دنیا انسان تورات انجیل اور قرآن تو من باب مثال بیان کیا نا پوری دنیا کے جتنے بھی کہتا لا تن حاضر المنزلہ لا تنالو بمجرد تعلق کہتا یہ جو علی پر تھاؤزنڈ نہیں ہے تکثیر ہے یعنی اربوں خربوں جتنا آپ ایگزیجریٹ کرتے چلے جائیں تو آقا نے فرما انفتح لی فی قلبی الف مئات من الحکم ابواب من العلم والحکمہ ہزار باب کھلتا تھا یعنی لاکھوں کھلتے ہر باب کے اندر سے ہزار باب کھلتا تھا والے ذالکا یوں ہی تو خطیب منبر سلونی کا اعزاز نہیں ملا تو فالِ ذالکہ اور اسی وجہ سے لو سنیت لی وسعدہ اگر مجھے بٹھا دیا جائے تخت پر اور مجھے کہا جائے دنیا انسانیت کے فیصلے کرو جلست علیہ اور میں اس پر بیٹھ جاؤں لَحَكَمْتُ بَاللَّهِ خدا کی قسم میں ان کے فیصلے کروں گا لِأَهْلِ التَّوْرَاتِ بِتَوْرَاتِهِمْ وَلِأَهْلِ الْإِنْجِيلِ بِإِنْجِيلِهِمْ وَلِأَهْلِ الْقُرْآنِ بِقُرْآنِهِمْ قرآن والوں کا قرآن کے ساتھ فیصلہ کروں گا انجیل والوں کا انجیل کے ساتھ کروں گا تورات والوں کا تورات کے ساتھ کروں گا پوری دنیا انسانیت کے فیصلے ان کے مطابق کروں گا تو اب اہل سنت جو روایت کو نقل کرتا ہے عالم وہ نیچے لکھتا ہے حاضر المرتبہ لا تنالو بمجرد التعلم یہ روایت تو آپ نے بہت بار سنی ہوگی لیکن میں نے یہ جملہ بیان کرنے کے لیے یہ روایت آپ کے سامنے پڑھی ہے وہ کہتا ہے کہ یہ روایت تو عام ہے سب کو معلوم ہے لیکن وہ کہتا ہے کہ حاضر المنزلہ لا تنالو بمجرد التعلم
कहते हैं ये जो अली कहते हैं कि मैं दुनियाई इंसानियत के फैसले उनके रिलीजन और मज़हब के मुताबिक करूँगा, पूरी दुनियाई इंसान तौरात इंजील और कुरान तो मिन बाबे मिसाल बयान किया ना पूरी दुनिया के जितने भी, कहता ला तो हाज इल्मन से ला तो ना लो भी मुजद्दद ताल्लुक। कहता ये जो अली का इल्मी रुतबा है ये सीखने सिखाने से हासिल नहीं, ये कोई उस्ताद सिखा नहीं सकता, कोई मुअल्लिम पढ़ा नहीं सकता। कहता बल युतमक्कनु फी हाज इल मर्तबा बिल इल्म लदुन्नी, ये मर्तबा उसको हासिल होता है जिसे बराह रास्त इल्म लदुन्नी आता हो, बराह रास्त खालिक कायनात उससे कल्ब मुतहर पे उलूम इलाही को उतारे, ये मकाम ये रुतबा उस ऐसी उस हस्ती को आता होता है जिसको खालिक कायनात बराह रास्त अता करे। और ये हस्ती तो वो है कि आपने नाम सुना होगा उमर खत्ताब, खलीफा सानी थे उनका नाम सुना होगा, उन्होंने एक रिवायत बयान की है मौलाए कायनात के बारे में और बड़ी ही उम्दा रिवायत है। उमर इब्न अल-खत्ताब अन अलीयन रज़ियल्लाहु अन्हु, उमर ख़त्ताब कहते हैं कि अली इब्न अबी तालिब रज़ी अल्लाह अन उनसे रिवायत है। और मनाक़िब आले अबी तालिब में इब्न शाहरा शोब ने जिल्द नंबर 2 और पेज नंबर 287 पर इसको बयान किया है। कहते हैं कि खलीफा सानी ने इस रिवायत को नक़ल किया कि अन्ना अलीयन रज़ी अल्लाह अन रआहियतन तक्सिदुहु वहुवा फिल महदे वशद्दत यदाहु फी हालिस सिगरिही फहब्बला नफ्सहु फअखरजा यदाहु वअखज़ बियमीनिही उनुखहा वगमज़हा गमज़तन हत्ता अदखला असाबिअहु फीहा वअमसकहा फमातत हत्ता मातत फलम्मा रअत उम्मुहु ज़ालिका नादत वस्तगासत फजतमा अल हशम सुमकालत का अन्ना का हैदरा। वो कहते हैं कि अली छोटे से थे गहवारे में थे, शीरखार बच्चा गहवारे में था। कहते फर्रा रज़ी अल्लाह अन हैयतन तक्सिदू वहुवा फी हाल सिगर ही वहुवा फ़ी हाल सिगर ही वहुवा फिल महद वशद्दत यदाहु फ़ी हाल सिगर ही। कहते हैं कि अली गहवारे में थे और अली शीरखार बच्चा थे तो उन्होंने देखा कि एक बहुत बड़ा अश्तहा है, सांप है, रआहियतन तक्सिदो, जब उन्होंने देखा तो शद्दत यदाहु फ़ी हाल सिगर ही उनके हाथों को बांधा गया था अली इब्ने अबी तालिब के, जो कि मैंने अर्ज़ किया भी था कहीं अपनी ऑडियंस से कि ईरान और इराक में रिवाज है कि न्यू बॉर्न बेबी को बांध देते हैं सख्ती के साथ, उसके बाजू बांध देते हैं, बदन बांध देते हैं। उस ज़माने में ये झूले वगैरह इतने नहीं होते थे, माओं को काम करना होता था तो रिवाज पड़ गया। बच्चा ये महसूस करता है कि वो किसी बड़ी मजबूत आगोश में है, वो आराम से सो जाता है, उसको टहलाने की उसको झूला देने की झुलाने की ज़रूरत से माएँ आज़ाद हो जाती हैं। हमने ये प्रैक्टिस की ईरान में, ईरान उसको वो बाज़ार से भी मिलता है वो लिबास, वो बंधा हुआ होता, बच्चे को कस के बांध देते हैं, सिर्फ उसका चेहरा उसमें से बाहर रह जाता। तो ये अरबों का भी रिवाज है। तो खलीफा सानी कहते हैं कि अली उस तरह से बंधे हुए थे उस लिबास में, शद्दत यदाहु फी हाल सिगर ही, उनके हाथ बंधे हुए थे और उन्होंने देखा कि सांप है अश्दहा, फहव्वला नफ्सहु, उन्होंने अपने बदन को हरकत दी, फअखरजा यदाहु, उस लिबास को अली ने चीर फाड़ दिया, अपने हाथों को उसमें से निकाला, फअखरजा यदाहु, और जब हाथ को निकाला अली ने अपने दाएं हाथ से सीधे उसकी गर्दन पकड़ ली, अश्तहे की
और इतनी शिद्दत से पकड़ी, और उसके बाद हत्ता अदखला असाबिअहु फीहा, बच्चे ने अपनी उंगलियां उसकी गर्दन के अंदर पैवस्त कर दी। वह अमसका, पैवस्त करने के बाद अपने हाथ को रोक लिया। हत्ता मातत, यहाँ तक के सांप मर गया, अजदाह मर गया। और जब वो मर गया, फलमरा अतजाल का उम्मत वस्तवासत, इतने में माँ लौट आई, वो कहीं गई भी थी। जब लौटी तो माँ ने देखा कि अशदहे के चीत खड़े हो चुके हैं, तो सुमनादत वस्तवासत, माँ ने जोर जोर से पुकारा, फजतम अल हशम, हमसाए इकट्ठे हो गए, पड़ोसी इकट्ठे हो गए। और जब इकट्ठे हुए तो माँ ने बेसाख्ता कहा, सुमकालत का अन्ना का हैदर, ये तो हैदर लगता है, ये बच्चा हैदर लगता है। ये वो सिफात हैं जो खालिक कायनात ने अता किए हैं, और ये खुद हासिल करने से इंसान को हासिल नहीं होते, ये अताए परवरदिगार है। तो मैं अर्ज़ कर रही थी कि मौला कायनात की फजीलतें जो बरादरान ने बयान की हैं, पाक पैगंबर की ज़बान से बयान की हैं, और कुछ तो सैयदा कौनैन ने बयान की। और क्या खूबसूरत अंदाज है सैयदा कौनैन का, जो बीबी ने मौला कायनात के फजाइल बयान किए हैं। बीबी ने जब दरबार में खुतबा दिया तो मौला कायनात के कुछ फजाइल बयान किए, और बीबी ने जब वो फजाइल बयान किए, वहुवल हैकल नूरानी, अली कौन है, अली सराफा नूर। और सैयदा कौनैन फरमाती हैं, कुल्लमा औकदु नारन लिलहर्ब, कुल्लमा औकदु नारन लिलहर्ब अतफा अल्लाह, जब जब दुश्मनों ने जंग की आग भड़काई, औ नजमा कर्नु शैतान औ फगरत फागिरतुम मिनल मुश्रिकीन, या मुश्रिकीन के किसी बड़े अश्तहे ने अपना पूरा मुंह खोल लिया, तो कज़फा अखाहु फी लहबतिहा, हुजूर ने आग के उन शोलों में अपने कज़न, अपने चचाजा, अपने भाई अली इब्न अबी तालिब को फेंक दिया। कज़फा अखाहु फी लहबतिहा फला यनकफीहु हत्ता यता जनाहा बिअखमसिही व यखमिदा नबा लहबहा बिसैफिही मकदूदन फी ज़ातिल्लाह मुज्तहिदन फी अम्रिल्लाह सैयदन फी औलियाइल्लाह क़रीबन मिन रसूलिल्लाह मुशम्मिरन नासिहन मुजिद्दन कादिहा ला तख़ुज़ुहु फिल्लाहि लौमता लाइम व अंतुम फी रफ़ाहियतिन मिनल ऐश बादिऊन फ़ाकिहून आमिनून व ततरब्बसून मिनत तबाइर وتتوقفون الاخبار وتنقصون عند النزال وتفرون من القتال। बीबी ने फरमाया, अपने गरीबान में झांको, इस्लाम के लिए खिदमत किसने पेश की है। कुलमाओ कदुनार للحرب اطفانا, जब भी इन्होंने जंग की आग भड़काई मुखालिफीन इस्लाम ने, अल्लाह ने उस भड़कती हुई जंग की आग के शोलों को किसके वजूद के बरकत से खामोश किया। और फिर बीबी फरमाती हैं, और ना जमा करनु मिन शैतान औ फगरत फागिरत मिन मुशरिकीन, जब भी मुशरिकों में से किसी अजदहे ने अपना मुंह खोला, तो कसफा अखाहु फी लहबतिहा, उस जंग की भड़कती हुई आग के शोरों में पैगंबर गिरामी इस्लाम ने अपने भाई को फेंक दिया। और फिर भाई ने जिस वफा शारी का मुजाहरा किया, ला यनकफी हो हता यता जराहा बेअखमसे व यखमदा लहबहा व यखमदा लहबहा बिसैफही, अली ने अपनी तलवार का पानी ऐसा पिलाया और जंग की आग को इस तरह से भुजाया, इसलिए कि मकदूदन फी ज़ातिल्लाह, ये वो मलकूती जवान है जो ज़ात अक़दस इलाही में फना फिल्लाह की मंजिल पर पहुँच चुका है, इश्क इलाही में मकदूदन फी ज़ातिल्लाह, मुज्तहिदन फी अम्रिल्लाह, जो कभी आराम से बैठने वाला ना था, करीबम मिन रसूलिल्लाह, जो रसूल गिरामी इस्लाम के साथ साए की तरह रहता था, सैयदन फी औलिया इल्लाह, जो औलिया इलाही का सैयद व सरदार था, मुशम्मिरन नासिहन मुजिद्दन कादिहा। बीबी ने आठ फजीलतें तो मौला कायनात की इन कलिमात में अलग से बयान की, जो पहले मैंने बयान की उनके बाद जो आठ फजीलतें, मकदूदन फी ज़ातिल्लाह, मुज्तहिदन फी अम्रिल्लाह, क़रीबन मिन रसूलिल्लाह, सैयदन फी औलियाइल्लाह, मुशम्मिरन नासिहन मुजिद्दन कादिहा, इनके मानी इतने मिलते जुलते हैं कि उर्दू ज़बान में बयान करना मुश्किल है।
नसीहतें करने वाला, तबलीग दीन करने वाला, दीन इलाही का दिफा करने वाला, पैगंबर की मुहाफ़ज़त करने वाला, मुदाफे हरम, मुदाफे इस्लाम, मुशम्मिरन नासिहा, लोगों को दीन की नसीहत करने वाला, लोगों को दीन इलाही की जानिब पुकारने वाला, मुजिद्दा, जिसके रवैये में इंतहाई संजीदगी हो, जो बहुत ज़्यादा जद्दोजहद करने वाला हो, बहुत ज़्यादा सहयो कोशिश का देहा, कभी आराम से ना बैठा, और ला ताखुज़ुहु फ़िल्लाहि लौमता लाइम, जिसको कभी इस बात का खौफ नहीं हुआ कि कोई क्या कहेगा। जब जब इस्लाम ने पुकारा, वो आग के भड़कते हुए शोलों में कूद गया, वअंतुम फ़ी रफ़ाहियतिन मिनल ऐश, और जबकि तुम नर्म गुदाज बिस्तरों में बैठे रहते थे, वादे उनफा के उनामिनून, तुम अमन में अपनी ज़िंदगी से लुत्फ़ंदोज़ होते थे, ततरबसून बिनत दवाइर, तुम हमारे लिए मुश्किलों का इंतज़ार करते थे, तनकुसून इंदन निज़ान, अहद तोड़ते थे, तफिरून मिनल क़िताल, और मैदान जंग से तुम भाग जाते थे। और ये रसूल का भाई था जिसने इस्लाम का दिफा किया, तो इसलिए मैं आपसे गुजारिश कर रही थी कि मिजाज शना से मिजाज नबूवत, और अदब शना से अदाए रिसालत, जिसने अहदनामा मालिक अश्तर तहरीर करके इस्लाम के उस दस्तूर पुरनूर को दुनिया इंसानियत में मुतारिफ करा दिया, और तुलू सुबह कयामत तक इंसानियत की पेशानी का झूमर बनकर, अहदनामा मालिक अश्तर, ये कोई मामूली बात है कि अक़वाम मुत्तहिदा में उसे दुनिया इंसानियत के सबसे बेहतरीन निज़ाम हुकूमत के दस्तूर पुरनूर के तौर पर, बेहतरीन मंशूर के तौर पर पेश किया जाए। वो अली इब्न है, और वो क्या है, इमा खुल्लका फिद्दीन औ नज़ीरुल्लका फिल खल्क, जो हम आपसे गुजारिश कर रहे थे कि इंसान मोमिन की कुछ जिम्मेदारियां हैं कि इन अरदता अन युहिब्बकल मखलूक़ु, अगर तुम चाहते हो कि मखलूक तुमसे मोहब्बत करे, तो तुम भी अपने अंदर कुछ काबिलियतें पैदा करो, फ़ाहसिन इलैह, तुम भी अपने अंदर कुछ काबिलियतें पैदा करो, तुम भी अपने सीने में अल्लाहुम्मा रब्बिश्राहली सदरी, परवरदिगार मुझे से ऐ सदर अता कर, जो पाक पैगंबर की कुरान में दुआ है जनाब मूसा की, और पाक मुझे सीना मेरा कुशादा कर दे, मुझमें ज़ब्त व तहम्मुल को बढ़ा दे, मेरे अंदर टॉलरेंस को, ज़ब्त को बढ़ा दे, मुझे बात बात पे उछल कूद करने की आदत ना हो, मेरी कुव्वत बर्दाश्त को ज़्यादा कर, ये से आए सदर रब्बिश्राहली सदरी, ये वो दुआ है जो पैगंबर नमाज में भी फरमाया करते थे, दुआए कुनूत है, और इसकी हम सबको ज़रूरत है कि इंसान अपने अंदर सब्र ज़ब्त तहम्मुल पैदा करे। मौला कायनात ने अपने फरमान रवा को ख़त तहरीर किया था, जिसमें आका ने इरशाद फरमाया था कि इम्मा अखुल लका फिद्दीन और नज़ीरुल लका फिल खल्क, जब तुम जाओगे तो दो तरह के इंसान तुम्हें मिलेंगे, दोनों का तुम्हारी गर्दन पे हक है, इम्मा अखुल लका फिद्दीन और नज़ीरुल लका फिल खल्क, या तो मज़हबी और दीनी और इस्लामी एतबार से वो तुम्हारा भाई है, तो ये उख़ुव्वत और भाईचारे का बरतर मरहला है, लेकिन इससे पहले का जो मरहला है उसको भी फरामोश ना करना, और वो क्या है, औ नज़ीरुल लका फिल खल्क, कि वो मुसलमान नहीं भी तो क्या हुआ, इंसान तो है, तो वो इंसानी रिश्ते के एतबार से, रिश्ता इंसानियत के एतबार से तुम्हारा भाई है, इसलिए हम सबको ये जज्बे अपने दिल में रखने चाहिए। मेरे वालिद गिरामी मरहूम नव्वर अल्लाह मरकज़हु शरीफ, खुदा उनके दर्जात को बुलंद फरमाए, आप मुनाजात पढ़ा करते थे और आपके दुआया कलिमात थे, इलाही अपना करम जहान पर तू सुबह शाम कर, और काफिर का दिल भी अपनी मोहब्बत में राम कर, काफिर का दिल भी अपनी मोहब्बत में राम कर, दुनिया में हक परस्ती का फिर एहतमाम कर, और इंसानियत का दर्स ज़माने में आम कर, दिल को ना कोई शख्स भी इज़्ने दुरोग दे, तू इस कदर जहान में हक को फ़िरोग दे, अता कर दे हर एक को एहसास बंदगी, कर दे अता हर एक को एहसास बंदगी। सुनाऊं शेर,
कर दे अता हर एक को एहसास बंदगी, दिखला दे हर एक को राह हिदायत की रोशनी, कर दे आता हर एक को एहसास बंदगी, दिखला दे सबको राह हिदायत की रोशनी, हर फर्द शौक से करे इकरार आजिज़ी, खुल जाए हर निगाह पे मफहूम जिंदगी, पाबंद हर बशर हो फुरो उसूल का, पाबंद हर बशर हो फुरो उसूल का, जारी हो हर जबान पे कलिमा रसूल का, हर शख्स को नसीब हो सच्चाई का शुऊर, हर शख्स को नसीब हो सच्चाई का शुऊर, हर आँख में हो जलवा नुमा पंजतन का नूर, हर दिल के आईने को बना दे तू रश्के तूर, हर शख्स को नसीब हो सच्चाई का शुऊर, हर शख्स को नसीब हो सच्चाई का शुऊर, हर आँख में हो जलवा नुमा पंजतन का नूर, हर दिल के आईने को बना दे तू रश्के तूर, कर दे कदूरतों को जमाने से दूर, मकर हो मकर से बईद वफा के करीब हो मकर से बईद वफा के करीब हो, हर शख्स को खुलूस की दौलत नसीब हो, हर शख्स को खुलूस की दौलत नसीब हो। और फिर ये है कि हर शख्स को खुलूस की दौलत नसीब हो, ये दुआ तो करें, परवरदिगार तू सारी दुनिया पे अपना फरावान करम और रहमतें नासिल कर दे, लेकिन साथ साथ अपने आप को भी बदलने की कोशिश करें। हाँ रहमत मसीह बन ऐ रहमत मराब, उससे अमल से खोल दिलों में तरब के बाग, सैराब कर दिलों को व अंदाज़े साहब, आलम बे नूर बाश हो मानंदे आफ्ताब, इंसान को न दीदाए जोरू जफा से देख, शेर पढ़ने को दिल तो नहीं चाहता पर अब मुकम्मल कर दूँ, इंसान को न दीदाए जोरू जफा से देख, ऐ बंदाए खुदा तू निगाहे खुदा से देख, ऐ बंदाए खुदा तू निगाहे खुदा से देख, झुकता है फितना अब वो तरखों के सामने, घटता है ताना हुस्ने तकल्लुम के सामने, थमता है शोरे जंग तरन्नुम के सामने, तलवार कांपती है तबस्सुम के सामने, तलवार कांपती है तबस्सुम के सामने, बदले की रस्म दीने वफा में हराम है, एहसान एक शरीफ तरीन इंतकाम है, इंसान एक शरीफ तरीन इंतकाम है, फ़अहसन इलैहिम, जिसने तुम्हारे साथ बुरा किया उसी पे एहसान करो, वरफ़ माफ़ी अईदीहिम, और जो उनके हाथ में है उससे अपनी निगाह को हटा दो, अपनी एक्सपेक्टेशन को कम कर दो, ये वो सुनहरे उसूल हैं जो इस्लाम ने मुतारिफ कराए, तुझसा नहीं जहाँ में कोई बेमिसल सोगवार, तुझसा नहीं जहाँ में कोई बेमिसल सोगवार, गर्दन में तौक कुल शराफत का शाहकार, सज्जाद तेरे मंजरे दरबार पे निसार, आंखों में खून लब पे रहा शुक्रे कर देगा, मरकत में अब भी आंख तेरी अश्कबार है, मरकत में अब भी आंख तेरी अश्कबार है, तू का इनाते दर्द का परवरदिगार है, तू का इनाते दर्द का परवरदिगार है। बका अली इब्न हुसैन अला अबीह 40 सना, 40 साल तक मुसलसल अपने बाबा के गम में रोते रहे, और इतना रोए अपने बाबा के गम में, इतना रोए अपने बाबा के गम में कि ज़िंदगी का कोई लम्हा शिद्दत गम में कमी बाकी नहीं, आपकी शिद्दत गम इतनी ज़्यादा थी कि बयान करते हैं कि जब आपके सामने खाना या पानी आता था तो आप मरसिया पढ़ने लगते थे, खाना ख़राब हो जाता था, पानी का मिजाज बदल जाता था, आप रोते रहते थे, कुतिला अभी अतशा, कुतिला अभी जा रे आ, मेरे बाबा को प्यासा से बख्या गया,
जब आप कौम के किसी यतीम बच्चे को देखते थे तो खानवादा बनी हाशिम के यतीम आपकी निगाहों के सामने आ जाते थे, आप पे गिरिया तारी हो जाता था, लोगों से तो मिलने की इजाज़त नहीं थी, इतनी मजलूमियत है, मजलिस आज़ा बपा करने की इजाज़त नहीं। तो हम तो मजलिस आज़ा बपा करते हैं एहतराम से, बहुत से एहतमाम से। इमाम की मजलिस क्या थी? खुद ही जाकिर थे, खुद ही मरसिया खान थे, खुद ही बयान करने वाले थे, खुद ही रोने वाले थे। बाजार में होते थे मजलिस आज़ा, घर में होते थे मजलिस आज़ा, मेहराब में होते थे, मस्जिद में होते थे, जहाँ कहीं जो मंजर या नज़र आ जाए आपकी मजलिस शुरू हो जाती थी। जब आपकी पे पाबंदी थी, लोगों से मिलने पर पाबंदी थी, तो आप सिर्फ मस्जिद तशरीफ़ ले जा सकते थे, मस्जिदुल नबी, तो घर से नमाजों के औकात में मस्जिद की जानिब तशरीफ़ ले जाते थे। तो जिस वक्त आपके घर से निकलने का जो वक्त होता था, उस वक्त लोग बाज़ार में ज़बीहा को छुपा देते थे। एक दिन इमाम ज़रा जल्दी घर से निकले तो कसाब को मालूम नहीं था, जानवर सामने पड़ा था। जैसे ही इमाम पहुँचे वहाँ पर तो इमाम की ज़बीहा पे नज़र पड़ी तो आपने रोना शुरू किया, ऐसा गिरिया तारी हुआ कि आप बेहोश हो गए। लोग जमा हुए, आपको होश में लाए तो कसाब से कहा कि तूने ज़बीहा को छुपाया क्यों नहीं? उस वो माफ़ी मांगने लगा, कहा मुझे मालूम नहीं था, मैं समझा आप देर से निकलेंगे, जो आपके टाइमिंग्स हैं मुझसे गलती हुई। आका ने उससे फरमाया, तू मुझे ये तो बतला कि मेरे नाना की शरीयत में ज़बह के आदाब कितने हैं? उसने कहा मौला चार आदाब हैं। आका ने फरमाया कि मुझे बताओ कौन कौन से आदाब हैं? उसने कहा पहला अदब ये है कि जब जानवर को ज़बह किया जाए तो सामने दूसरे जानवर ना देख रहे। दूसरा अदब ये है कि जब जानवर को ज़बह किया जाए तो उसको भूखा प्यासा ज़बह ना किया जाए, अगर उसने पानी पिया हुआ भी हो तो ज़बह करने से पहले पानी उसके सामने रख दिया जाए, जितना चाहे पी ले। तीसरा अदब ये है कि जब जानवर को ज़बह किया जाए तो तेज़ धार छुरी से ज़बह किया जाए, कोई खंजर से ज़बह ना, एक ही बार उसका काम तमाम कर दिया जाए। चौथा अदब यह है कि जब जानवर को ज़बह किया जाए तो सामने से ज़बह किया जाए, इसलिए कि पुश्त में एक सुर्ख हड्डी होती है, बहुत तकलीफ़ होती है, सामने से ज़बह करना चाहिए। इमाम का रुख फिर गया करबला की जाए, रोते रोते इमाम ने कहा सलामु अलल मज़बूह मिन अल कफ़ा, बाबा लोग जानवर को भी ज़बह करें तो सामने से ज़बह करते हैं, मेरा सलाम उस मक़तूल पर जिसको पसे गर्दन ज़बह किया गया। लोग जानवर को भी ज़बह करें तो दूसरे जानवरों को सामने से हटा देते हैं, लेकिन तू जब ज़बह हो रहा था तो ज़ैनबों में कुलसुम देख रही थी, ज़ालिम तेरी पुश्त पे सवार था, ज़ुल्फ़ें ज़ालिम के हाथ में थी, वो तेरी पेशानी को खाक पे छटकता चला जा रहा था, आख़िज़ुम मिलहियते वो तेरी ताड़ी को हाथ में पकड़ के छटकता था, तेरे रुखसारों पे तमाचे मारता था। बाबा लोग जानवर को भी ज़बह करें तो पानी पिला लेते, लेकिन तू इतना प्यासा था, तेरी गर्दन की रगें इतनी सूख चुकी थी कि इमाम ने सलाम पेश किया है, अस्सलामु अलल बदजल मक्तू, मेरा सलाम हुसैन की गर्दन की उन सूखी हुई रगों पर जो शिद्दत प्यास से हुसैन की रगें इतनी सूख गई थी कि जब कट रही थी रगे गर्दन तो आवाज़ सुनाई देती थी। और बाबा लोग जानवर को भी ज़बह करें तो सामने से ज़बह करते हैं और तेज धार छुरी से ज़बह करते हैं, लेकिन तुझे ऐसे कौन खंजर से ज़बह किया गया कि तेरा ज़रबों से तेरा सन सर तन से जुदा हुआ। मोमिनीन आते थे कभी कभी, कोई एक आध मौला के पास बहाने से मस्जिद में या घर में, मौला हमें कुछ करबला के मसाइल बतला दीजिए, मौला आप पे सबसे ज़्यादा मसाइल कहाँ पर आए? फरमाते थे शाम शाम शाम, और
फरमाते थे कि बेहोश हो जाते थे। मौला करबला में तो आपका सारा खानवादा कट गया, तो मजालिम क्या शाम में ज्यादा है? कहाँ तो बताइए। कहा जब हम दरवाजा शाम पर पहुंचे, 18 बीवियों की गर्दन एक रस्सी में बांधी, ऊंटों से बीवियों को उतार दिया गया, 18 बीवियों की गर्दन एक रस्सी में बांध के 3 दिन तक हमें दरवाजा शाम पर ठहरा दिया गया। 3 सूरज तुलू हुए, 3 गुरूब हुए, 15 आजाने हुई, हम दरवाजा शाम पर रुके रहे। जब पूछते थे पता चलता था बाजार सजाए जा रहे हैं, शराबियों बाशों बदमाशों को बुलाया जा रहा है, आग के अंगारे दहकाए जा रहे हैं। हमें दरवाजा शाम पर रोक दिया गया। और आका फरमाते हैं कि जब 3 रोज गुजर गए, तो जब हमें बाजार शाम में ले जाया गया, तो हर तरफ शराबियों का हुजूम था, हर तरफ बदमाशों का हुजूम था। बदरूम की बेटियों के सरों पर चादरें न थी, बाल खुले हुए थे। और जब हमें ले जाया गया तो फरमाते हैं एक दिन हमें मुख्तलिफ बाजारों से फिराया गया। आपने तो सुना है ना कि 7 घंटे 9 घंटे 13 घंटे, मैंने जो मख्तल पढ़ा है उसमें इमाम ने फरमाया हमारे दिन बांट दिए गए, एक पूरा दिन हमें एक बाजार में फिराया जाता है। लोगों ने पूछा मौला सबसे ज़्यादा तकलीफ दे कौन सा था, जहाँ आपको ये कहना पड़ा कि या नहीं तनी लम तल इतनी उम्मी वलमा को, ऐ काश मेरी माँ ने मुझे पैदा ही न किया होता, मेरी माँ ने मुझे जन्म ना होता और मैं ये मंजर ना देखता। इमाम ने फरमाया हमें यहूदियों के बाजार में ले जाया, वो गुलामों की मार्केट में ले जाया गया, मुनादी कराई गई, ये औलाद अली आई है, यहूदियों तुम अली से नफरत करते थे, आओ जो कोई गुलाम खरीदना चाहे, कोई कनीज खरीदना चाहे, औलाद अली तुम्हारे सामने है। हमें गुलामों के बाजार में ले जाया गया। फरमाते हैं यहूदियों ने कई रोज पहले से तैयारी कर रखी थी, आग के बड़े बड़े अंगारे दहकाए हुए थे, वो छतों से आग फेंकते थे, मेरी फूफियों की पुश्तें जल गईं, बच्चों के बदन कपड़े बाल जल गए, हत्ता कि आग का एक अंगारा मेरे सर पे गिरा, मेरे इमामे में आग लग गई। फिर आका फरमाते हैं वो लोग आते थे, अब मैं वो अल्फाज बयान नहीं कर सकती, शहजादियों के साथ क्या क्या बेअदबी और गुस्ताखी का मुजाहरा किया गया। उसके बाद आका ने फरमाया कि बाजार में एक सहाबी दिखाई दिया, ज़ाहिर है शाम का बाजार था, ताजर आते थे, मुसाफिर आते थे, वहाँ के अपने लोग भी थे। एक सहाबी था पैगंबर का, उसने सैयद सज्जाद के करीब होके कहा देखो खुदा ने तुम्हें जलील और रुस्वा किया। सैयद सज्जाद ने बड़े तहम्मुल से, यह आपकी शख्सियत का आपके फजाइल का वो पहलू है कि आपने तबलीग दीन यानी फलसफा शहादत को इस तरह उजागर किया, आपने इतने सब्र का मुजाहरा किया। और आपने उस सहाबी से कहा तूने कुरान पढ़ा है? उसने कहा हाँ मैंने तो पढ़ा है, लेकिन तेरा कुरान से क्या ताल्लुक है? इमाम ने फरमाया कि अगर तूने कुरान पढ़ा है उसमें आयाए मवद्दत पढ़ी है, आयाए तथीर पढ़ी है, आयाए मुबाहला पढ़ी है, वमिनन नास मन यश्री नफ्सहु इब्तिगा मरज़ातिल्लाह पढ़ी है। उससे कहा जाहिर मैं तो सहाबी हूँ, मैं तो हामिल कुरान हूँ, मैं तो पढ़ता हूँ, तेरा इससे क्या ताल्लुक है? इमाम ने फरमाया वो हमारी शान में नाजिल। उसने कहा तू क्या कहता है? इमाम ने कहा मैं हुसैन का बेटा अली। सहाबी ने गुस्से से कहा कैदी मुझे तुझ पे तरस आ रहा है, जो तेरी हालत है, जितने तुझ पे जख्म है, जितना खून बह रहा है, जितनी भारी जंजीरें तूने पहनी हुई, वरना मैं अभी तेरा सर कलम कर देता। अब अगर एक बार दोबारा तूने मेरे मासूम सरदार का नाम इस आलूदाए गुनाह नजिस बाजार में अपनी जबान से फेर लिया तो मैं तेरा सर कलम कर दूंगा। इमाम ने फरमाया और अगर तेरा सरदार तुझे खुद इस बाजार में दिखाई दे जाए? उसने कहा कैदी मैं कह रहा हूँ मैं तेरा सर कलम कर दूंगा। बार बार मेरे सैयदों
सरदार का नाम न ले इस बाजार में। इमाम ने फरमाया फिर वो देख ले तेरे सरदार का सर नोके सिना पर। उसने नोके सिना की जानब देखा, हुसैन का कटा हुआ सर था मगर वो पहचान नहीं पाया, वो घबरा गया। कहता है तू क्या कहता है, ये मेरे आका हुसैन का सर नहीं हो सकता। इमाम ने फरमाया करीब जाके देखो। वो गौर से देखने लगा, उसने कहा ये हुसैन का सर नहीं। इमाम ने फरमाया तू सच कहता है, तू पहचान भी कैसे सकता है, हुसैन के दांत तो कितने टूट चुके हैं, हुसैन के लब तो छड़ियां खा खा के खत्म हो चुके हैं, हुसैन के रुखसारों पर तो पत्थरों और तमाचों के निशान है, हुसैन की जुल्फें तो खून आलूद हो चुकी हैं, हुसैन के चेहरे पर तो करबला से कूफा और शाम तक की गर्द है, तू कैसे पहचानेगा। सहाबी आगे बढ़ा, उसने इमाम हुसैन के चेहरे की गर्द को साफ किया। उसे जब इमाम हुसैन के कुछ दांत दिखाई दिए, उसे रसूल अरबी की शिबाहत नजर आई, वो मुंह पीटने लगा। करीब आके कहता है कैदी खुदा के लिए तूने कहा था मैं हुसैन का बेटा अली हूँ, मैं तेरे आगे हाथ जोड़ता हूँ, अब मुझे ये ना कह देना कि तू इस हुसैन का बेटा अली है इसलिए कि तेरे साथ औरतें हैं, तो ये ना कह देना कि ये जो तेरी फूफियाँ हैं तेरी बहनें हैं ये मोहम्मद अरबी की बेटियाँ और नवासियाँ हैं। इमाम ने फरमाया मैं तुझे यही तो बता रहा हूँ कि मैं हुसैन अली इब्नुल हुसैन हूँ। एक और सहाबी इमाम का सहाबी साहल बाजार में दिखाई दिया, उसने सलाम किया, अमीर आदमी था। इमाम ने उसे आहिस्ता से कहा साहल जेर लब का, क्योंकि साथ साथ यजीद की फौज के सिपाही इमाम की कड़ी निगरानी कर रहे, साथ साथ चल रहे। इमाम ने आहिस्ता से कहा साहल तेरी जेब में कुछ पैसे हैं? कहा मौला आप पैसों को क्या करेंगे? कहा तेरे पास कोई नरम कपड़ा है मखमल का? कहा हाँ है। कहा फिर ऐसा कर साहल मेरी जो ये जंजीरें हैं इतनी कस के बांधी गई, इनके अंदर लोहे के कांटे हैं लोहे के कील हैं जो मेरे पूरे बदन में पैवस्त है, मेरी हिम्मत जवाब दे गई है, किसी भी वक्त तेरा इमाम गिर जाएगा। साहल कुछ पैसे दो, ये जो मेरे साथ चल रहे हैं इनको जरा सा यहाँ से हटाओ और जंजीरों की चाबी इनसे लो। साहल ने पैसे दिए, जंजीरों की चाबी ली। जब साहल ने उसको खोला तो साहल कहता है मेरे पास वेलवेट का मखमल का एक कपड़ा था, मैंने उसको तय किया, काफ़ी मोटी नरम तय थी। कहता है जैसे ही मैंने जंजीरों को खोला तो इमाम की गर्दन में इतने इतने बड़े गड्ढे पड़ चुके थे, इतने गहरे कांटे थे जो गर्दन के साथ पैवस्त थे। कहता है मैंने वो कपड़ा रखा, उसके बाद फिर जंजीरों को ऊपर रख के बांधा। इमाम से पूछा मौला वो कौन सा वक्त था जब आपको ये कहना पड़ा कि काश मेरी माँ ने मुझे पैदा ना किया होता? फरमाया वो सहाबी जब रोते रोते मेरे पास आया और उसने कहा मौला मुझे माफ़ कर दीजिए, मेरे पास और तो कुछ नहीं लेकिन आप लेट जाता, उसने कहा वो लेट जाता है मौला आप उसके ऊपर से गुजर जाएं, मैं यही कर सकता। मौला ने फरमाया नहीं तुम जाओ सहाबी रसूल जाके इनसे कहो कि ये रसूल की नवासियाँ हैं, ये नतीजादियाँ हैं, इनकी चादरें लौटा दो, बदमाशों शराबियों का बाजार है, ये नंगे सर बतूल की बेटियाँ हैं, खातून जन्नत की बेटियाँ हैं, इनसे कहो चादरें लौटा दें। सहाबी गया, उसने बहुत सी इल्तिजाएं की मगर उसको भी जख्मी कर दिया गया। आखिर उसने अपना इमामा सर से उतारा, उसके 18 टुकड़े किए भाग। जैसे ही वो एक टुकड़ा किसी बीवी के सर पर रखता था हवा में नैजा उठता था, नैजे की आली से वो कपड़ा उठा लिया जाता था। ये वो मकाम था जब सैयद सज्जाद ने आसमान की जानिब देखा या लैतनी लम तलिदनी उम्मी वलम अको, ऐ काश माँ तूने मुझे पैदा ही न किया होता और आज मैं ये मंजर न देखता। असादारों ने कहा मौला हमें राह कूफा और शाम का कोई वाकया बताइए, कोई दर्द भरा। आका ने फरमाया पूरे वाकयात दर्द अंगेज हैं,
हर वाक्य में पहले से ज्यादा दर्द है, मैं तुम्हारे लिए क्या बयान करूं। कहा कुछ भी बताइए। आका ने फरमाया जब हम करबला से चले तो जालिम रास्ते में पानी तकसीम करते थे, पानी मिलता तो था लेकिन घूंटों की सूरत में मिलता था, प्यास बुझाने के लिए नहीं मिलता था। चंद घूंट सिर्फ जिंदा रखने के लिए दिए जाते थे। गर्मी पे इंतहा, तपिश पे इंतहा, रेगिस्तान सहरा का सफर, बेपाना ऊंटों की पुश्तें, नन्हे बच्चे, मस्तूरात, शिद्दत प्यास, तो जालिम चश्मे का साफ शफाफ पानी लाते फरावा बड़े बर्तनों लाके अहले बैत के कैदियों के सामने वो पानी पेश करते, बच्चों के सामने पेश करते। तवज्जो आपकी किस जानिब है? मेरी जानिब है। जब बच्चे उस पानी को देखते तो वो उस पानी को दिखा के बहा देते। आपकी तवज्जो मेरी जानिब है। कहते हैं एक दिन बहुत शदीद किस्म की गर्मी थी तो जालिमों ने ख़याम किया, पानी तकसीम करने लगे। जब पानी तकसीम कर रहे थे तो एक जालिम सकीना के पास आया। यतीम बच्चे और भी थे लेकिन सकीना को सब पहचानते थे। आके कहता है तुम बहुत प्यासी है, मैं जानूंगा तेरी करबला से लेके अब तक प्यास नहीं बुझी, मेरे पास बहुत पानी है, जाम लेके आओ। आका फरमाते हैं सकीना जाम लेके आगे बढ़ी, वो पानी तकसीम कर रहा था, वो सकीना की तरफ आया। आपकी तवज्जो मेरी जानिब है, तवज्जो मेरी जानिब है। उसने पानी सकीना को पेश किया, जैसे ही सकीना ने जाम आगे बढ़ा वो पलट गया, पानी दिए बगैर पलट गया। उसने पानी फौज में तकसीम कर दिया। उसके बाद फिर आया सकीना की जानिब पानी लेके, बीवी ने फिर जाम आगे किया, उसने पानी दिखाया, फिर लौट गया और ये कहता हुआ लौटा, सकीना तुम्हारी बारी अभी नहीं आई, मैं थोड़ी देर में आता हूँ। पानी ले गया, फिर पानी जानवरों को पिलाया, फिर उसके बाद आया एक बड़ा बर्तन पानी का लेके आया। अब सकीना मुंतजर है कि पानी तकसीम किया जा चुका, अब सकीना को पानी मिलेगा। जाम आगे किया, उसने सकीना को दिखाया, सकीना की जानिब एक निगाह गलत अंदाज से देखा और फिर उसने कह कहा लगाते हुए वो सारा पानी ज़मीन पे बहा दिया। फिर मौला फरमाते हैं खाने पकवाते थे, अनवा व अकसाम के अरब के बेहतरीन ग़िज़ाएँ अरब की तैयार कराते, खुशबूदार ग़िज़ाएँ। फिर जब वो तैयार हो जाती तो वो देगें लेके आते, फिर जहाँ हुसैन के यतीम बैठे होते उनके सामने ला के बर्तनों के ढकने उठा देते, खुशबू हर तरफ फैल जाती, भूखे प्यासे बच्चे बैठे होते, फिर अपनी फौज में वो खाना तकसीम करते। एक दिन उन्हीं में से किसी ने कहा, क्योंकि इनमें आपस में जंग छिड़ गई थी, कई कई इनकी फौज के अफराद मारे जाते थे, 250-250 अफराद भी मारे गए, वो आपस में लड़ पड़ते थे, कितने फौजी थे जिन्होंने कहा तुम सकीना को तमाचे क्यों मारते हो। उन्होंने कहा हमारी जंग मर्दों से थी, तुमने अली असगर को प्यासा क्यों मारा। तो कूफा के एक ये फिर रास्ते बदलते थे, एक मकाम पे फिर फौज में जंग छिड़ गई, कुछ फौजी बागी हो गए, 250 अफराद मारे गए। उन्होंने कहा हमारी जंग मर्दों से थी, ये जो 3 साल बच्ची के चेहरे पर तुम इतने बड़े बड़े तमाचे मारते हो कि खुद सकीना का नौहा है। और इमाम हुसैन ने आयतुल्लाह अली मुहद्दिस ज़ादे के ख्वाब में आके कहा था मुझे मेरी सकीना का वो नौहा सुनाओ जो फारसी के किसी शायर ने कहा है। मुहद्दिस ज़ादे ने वो नौहा पढ़ना शुरू किया, इमाम हुसैन रो रो के बेहोश हो गए। नौहा ये था, बाबा बाबा दस्त आदू बुजुर्ग तरह सूरत मनस, माना ये है बाबा जालिम का हाथ मेरे रुखसार से बहुत बड़ा है, मेरा रुखसार बहुत छोटा है, जालिम का हाथ बहुत बड़ा है। फिर आका फरमाते हैं ये मलून अपने खेमे छांव पर लगा लेते थे, हमें धूप पर बिठला देते थे। फरमाते हैं एक दिन इतनी शदीद गर्मी थी, इस गजब के
इतनी गर्मी थी कि लगता था दम निकल जाएगा। तो यजीद के सिपाहियों ने, कमांडर्स ने पहले साए का इस्तेमाल किया, क्योंकि रेगिस्तान है, सहरा है, वहाँ पर तो कोई दरख्त नहीं, तो पहले शामियाने लगाते थे, साए का इस्तेमाल किया। उसके बाद अपने खेमे नस्ब किए छाँव पर, और ये सारे अपने खेमों में चले गए। चंद एक लोग बाहर रह गए, और हमें वहाँ दूर तपते सहरा में तपती हुई रेत के ऊपर बिठा दिया। तो फरमाते हैं मुझे बहुत शदीद बुखार था, मेरे पूरे बदन से कूफा और शाम की राहों में ताज़ा खून रिसता रहता था, इसलिए कि बेड़ियाँ और जंजीरें और हथकड़ियाँ खारदार थी, और कांटों का रुख बदन की जानिब था, और कस के बांध दिया गया था, पैरों के छाले फट फट के खून बह रहा था। आका फरमाते हैं मुझे गश आ रहे थे, मैं बड़ी मुश्किल से उठा, कई बार गिरा फिर उठा, और मैं एक खेमे के साए में जाके गिर गया। लेटना चाहता था मगर हिम्मत ना थी, गिर गया जमीन पर। मैं जो गिरा, मेरी जंजीरों में झनकार पैदा, खेमे में जो मलमून सोया हुआ था उसकी आँख खुली, वो गुलाम उसकी खिदमत कर रहा था। जब आँख खुली, अपने गुलाम से कहा, जाओ देखो ये जंजीरों की झनकार कैसी है, ये कैसी आवाज़ सुनाई दी है। गुलाम बाहर आया, उसने देखा बीमार कैदी जमीन पर गिरा पड़ा है, उसके पहलू के साथ साथ उसका खून बह रहा, शदीद बुखार है, हालत गश में है, पैरों के छाले फट चुके हैं। वो अंदर आया, उसने आके कहा, आका वो बीमार कैदी है, वो तेरे खेमे की छांव पर लेटा था। उसने कहा, जाओ जाके उससे कहो कि जल्दी धूप पर वापस लौट जाओ, उसे छांव पर बैठने की इजाज़त नहीं। और गुलाम बाहर आया, जब गुलाम बाहर आया उसने सैयद सज्जाद को आवाज़ें दी, आका होश में नहीं, बेहोश है, करीब आया। जब करीब आया देखा आका लेटे हुए हैं, खून बहता चला जा रहा है। उसने आवाज़ें दी, पुकारा, शाने से हिलाया, आका ने बड़ी मुश्किल से अपनी आँखें खोली। उसने कहा, कैदी मेरे आका का हुक्म है कि तुम्हें छाँव पर बैठने की इजाज़त नहीं, धूप पर लौट जाओ। आका ने बड़ी मुश्किल से दो तीन जुमले अदा किए, बड़ी मुश्किल से एक एक लफ्ज मुश्किल से बोला, आहिस्ता धीमी आवाज़, कमज़ोर सी आवाज़। आका ने फरमाया, बोला मुझे मालूम हमें छाँव पर बैठने की इजाज़त नहीं, लेकिन मेरी जंजीरें इतनी गर्म हो चुकी हैं, मुझे इतना शदीद बुखार, मेरे पैरों के छाले फट फट के खून बहता चला जा रहा, ये देखो मेरे बदन का खून किस तरह बह रहा। अपने आका से कहो, मैं वादा करता हूँ ज़रा सी मेरी जंजीरें ठंडी हो जाए, मैं उसी वक्त धूप पर लौट जाऊँगा। गुलाम रोने लगा, अंदर आया खेमे के, गुलाम तो उस मलून का है लेकिन इंसान है, धाड़े मार मार के रोने लगा, कहता है, आका तरस कर, आका रहम कर, आका कैदी मर जाने को है, मैं तुझे बता दूँ ये कैदी जिंदा नहीं बचेगा, इतना जख्म है उसके बदन पर, उसका जिस्म इतना नातवान और कमज़ोर हो चुका है, इतनी भारी जंजीरों में जकड़ा हुआ है, आका वो गिरा पड़ा है और खून की नदी साथ साथ बह रही है। आका उसको बहुत शदीद बुखार है, उसे मैंने बड़ी मुश्किल से हालत गश से बेदार किया। कैदी वादा करता है कि जैसे ही उसकी जंजीरें जरा सी ठंडी होगी वो धूप पर लौट जाएगा। बस ये कहना था कि वो मलून अपने खेमे से निकला, एक हाथ में उससे ताजियाना उठा, एक हाथ में नैजा उठा, अपने खेमे से निकला, वो कोई और नहीं अली अकबर का कातिल हसीन बिन नुमैर था। वो सैयद सज्जाद के करीब आया, बस फिर हवा में ताजियाने बुलंद होते थे, बीमार के बदन पर उतरते थे, नैजे बुलंद होते थे, नैजों की अनियों से कभी बीमार की पसलियों को, कभी सज्जाद की पुश्त को, कभी सज्जाद के बदन को,
जिनकी